त्रिशूलोन्मीलितं तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोविष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगना रघुनाथान्वितं सजीवं साधयितं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगना ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामीनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे वंशाकल्पतरुवश्च कृपा सिन्धुवेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। कम करोति वाचनं मंगलते पातमहं वन्दे श्री गुरुनाथारिणं परमानन्दमाधवं श्री चैतन्येश्वरं। So I welcome all the devotees for today's very, very important session on God and gods. So this is very, very important session for all the devotees, because this is a topic where the knowledge is very, very important. Because if you don't have the information, by speculation you can't speak anything on this topic. Like if someone ask you that prove me how Krishna is God, not Durga is God, or not Kali is God, or not someone else is God, then you should have sufficient information from the scriptures so that you could prove them that yes, Krishna is God. But before proving others, we should have strong conviction within ourselves that yes, Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Because it is said that if you have doubt in some path, then you cannot run very fast on that path. Suppose you are going from Kolkata to suppose someone is going from ISKCON Kolkata to Gaudiya Vais, right? So you are walking in one path, but you are not sure that whether this path is going to the Gaudiya Vais or not. So suppose you went at a certain distance, then you saw two different paths. So there is one path which is going to Gaudiya Vais and another path which doesn't go to Gaudiya Vais. Now you have doubt that which path will go. So suppose you entered into the wrong path. Now it is morning time, let's suppose it is a morning time. So you couldn't find any person whether to ask or not. So then what will be happen? So your speed will be very slow because you don't know that this path is going to Gaudiya Vais or not. So you will find here and there whether this path is going to say the desired place. Then suppose you went for some distance, then you ask someone that, sir, is it the right way to go to Gaudiya Vais? He said, oh sir, you by mistake took the wrong path. There is another path in the center, so that path will go to Gaudiya Vais. Now when you got the information that yes, this path going to Gaudiya Vais, so when you take that another path, the correct path, then what will happen? Your speed will be very high. Why? Because now you know that the path you have taken is correct path. It is going to the correct destination. Similarly, so if we have doubt that whether Krishna is Supreme Personality of Godhead or not, or along with Krishna there are many gods or not, so then we cannot do ananya bhakti, or like ultimate bhakti to Lord Krishna. Because if there are many gods, then your one pointed focus will be not on Lord Krishna.
Krishna says in Bhagavad Gita that Vyavsayatmika Buddhi Ekahi Kuru Nandana Bahusakahi Anantascha Buddhayo Avyavsayinam. So Krishna says in Bhagavad Gita that Vyavsayatmika Buddhi Ekahi Kuru Nandana. Vyavsayatmika Buddhi kise kehte hain? Agar aapka in आपका मति और गति अगर एक ही भगवान के ऊपर लगा रहा, वो कौन है? स्वयं कृष्ण है, उनके ऊपर लगा रहा तो आपका बुद्धि क्या बुद्धि होगा? व्यवसाय आत्मिका बुद्धि होगा। तो व्यवसाय आत्मिका बुद्धि क्यों कहा गया है? तो जैसे बिजनेसमैन जो होते हैं वो हमेशा क्या सोचते हैं कि कैसे एक प्रॉफिट बनाया जाए। सपोज यू हैव सम बिजनेस, सो इफ योर अटेंशन इज नॉट ऑन द बिजनेस यू विल नॉट गेट प्रॉपर प्रॉफिट फ्रॉम दैट बिजनेस। सपोज मैंने कुछ बिजनेस डेवलप किया और मेरा फोकस वो बिजनेस के जगह और दूसरा बिजनेस में है। सपोज आई ओपेंड वन आईटी सेक्टर, नाउ माय फोकस इज ऑन आईटी सेक्टर आल्सो, उसके साथ साथ कुछ कोर सेक्टर में भी मेरा ध्यान है, उसके साथ कुछ मैन्युफैक्चरिंग डिवाइसेस में भी मेरा ध्यान है, देन नथिंग विल फ्लरिश क्योंकि मेरा ध्यान अलग अलग जगह बट गया है। बट सपोज अगर मेरा एक ही सॉफ्टवेयर अगर हम उसी में फोकस अच्छा से करते हैं देन दैट बिजनेस विल गिव मी मोर प्रॉफिट। तो वैसे कृष्ण बोल रहे हैं कि अगर आपका व्यवसाय आत्मिका बुद्धि है और आप एक ही भगवान को अगर पूजा करते हैं, एक ही भगवान के ऊपर आपका मतलब मति गति समर्पित है तो दैट इज द बेस्ट इंटेलिजेंस। और अव्यवसाय आत्मिका बुद्धि किनको कहते हैं? तो व्यवसाय आत्मिका बुद्धि एक ही कुरु नंदना, बहु शाखा ही अनंतश्च बुद्धायो अव्यवसायिनः। और अगर जिसका बुद्धि बहुत तरक से डाइवर्ट हो गया है, ये भी ठीक है वो भी ठीक है, जिधर जाएंगे वही सही है, तो दैट इज नॉट करेक्ट। जैसे बहुत जन आपको बोलेंगे कि जितना रास्ता है सब रास्ता सही है, अरे भगवान आस्था रखने से ही भगवान हो जाएगा, सब भगवान है, आपके अंदर भी भगवान है, मेरे अंदर भी भगवान है, मेन है आस्था रखो। अगर आप साईं बाबा पे आस्था रखेंगे तो साईं बाबा ही भगवान है, अगर इस पे आस्था रखेंगे तो वही भगवान है। बट एक्चुअली आस्था रखना दैट इज करेक्ट थिंग, बट स्क्रिप्ट कोई भी चीज में आस्था हम लोग तभी रखेंगे अगर वो साधु गुरु शास्त्र वो बात कह रहे हैं। अगर हम लोग के ऊपर आस्था है पर साधु गुरु शास्त्र वो बात नहीं कह रहे हैं तो उसके ऊपर आस्था रखने से भी वो बात कभी सही नहीं हो सकता है। तो इसलिए हम लोग का इम्पोर्टेंट बहुत इम्पोर्टेंट है कि कृष्ण क्यों भगवान है ये हम लोग को पता होना चाहिए विद द नॉलेज ऑफ स्क्रिप्चर। सो दैट आई विल डिस्कस टूडे। So I will share one screen so that you can see the document. Okay. So are you able to see my screen? Please, someone please. Yes, Prabhu. Okay. Yes, Prabhu. Okay, thank you. So I will just give you some references from this PDF. Okay. So this is first that God one person called by different names. So जैसे हम लोग को पता है कि
Muslims are saying Allah, Hindus are saying Krishna, and Christians are saying Christ. तो एक्चुअली क्या है, भगवान का, जैसे भगवान का एक नाम है कृष्णा, उसी कृष्ण को राम भी कहते हैं, अल्लाह भी कहते हैं, जियोवा भी कहते हैं. तो ये सेम नाम है जो अलग अलग तरह से कहते हैं. इसको हम लोग कैसे समझेंगे, जैसे सपोज वाटर है, तो वाटर को अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग बोलते हैं. जैसे हिंदी में पानी बोलते हैं, ठीक है, साउथ इंडिया में जलम बोलते हैं, नीरू बोलते हैं, वैसे बंगाली में जल बोलते हैं, इंग्लिश में वाटर बोलते हैं. बट ऑल द नेम्स आर लाइक इंडिकेटिंग वन थिंग, दैट इज वाटर, पानी, लिक्विड. सो ऑल्दो द नेम इज डिफरेंट बट द सब्सटेंस इज द सेम. सिमिलरली कृष्ण का जैसे अलग अलग नाम है, राम, कृष्ण, हरि, अल्लाह, सो दीज आर द डिफरेंट नेम्स बट द पर्सन इज सेम. जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम कुछ कुछ हाईलाइट कर रहे हैं. अल्लाह मीनिंग मीन्स द ग्रेटेस्ट, ठीक है, उसके बाद राम मीन्स द रिजर्वर ऑफ ऑल प्लेजर. सो दीज आर द मीनिंग ऑफ डिफरेंट नेम्स बट द पर्सन इज सेम. जैसे कृष्ण का जैसे अलग अलग नाम क्या क्या है, एक है गिरिधारी. वाई कृष्णस नेम इज गिरिधारी, बिकॉज कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को उठाया था, इसलिए कृष्ण का नाम है गिरिधारी. और कृष्ण का और एक नाम क्या है, गोपी जन्ना बल्लभ. मतलब क्या, गोपी जन के बहुत प्रिय है. और कृष्ण का क्या क्या नाम है, कृष्ण का अलग अलग एक्टिविटी के अनुसार कृष्ण का बहुत सारा नाम होता है. तो उसी तरह से अलग अलग नाम है, पर ऑल द नेम्स इंडिकेटिंग सुप्रीम लॉर्ड. उसी तरह से कृष्ण को हम लोग राम के नाम से भी जानते हैं. राम का मतलब क्या होता है, जो आनंद देते हैं, रिजर्वर ऑफ ऑल प्लेजर, ठीक है. अब नेक्स्ट इज, फिर अगर गॉड का डिफरेंट नाम है, तो फिर भगवान, हम लोग किस, कौन सा नाम भगवान है, कौन सा नाम भगवान नहीं है, या कौन सा पर्सन भगवान है, ये हम लोग कैसे समझेंगे. तो शास्त्र में पराशर मुनि बताते हैं कि भगवान किसको कहेंगे, उसका डेफिनेशन पराशर मुनि दे रहे हैं. अब पराशर मुनि कौन है, पराशर मुनि है व्यास देव के पिताजी. सो व्यास देव्स फादर नेम इज पराशर मुनि, एंड पराशर मुनि इज गिविंग द डेफिनेशन ऑफ गॉड. तो अब इस डेफिनेशन से हम लोग को क्लियर हो जाएगा कि भगवान किसे कहते हैं, और जो डेफिनेशन है उसका ऑथेंटिसिटी कैसे हो रहा है, क्योंकि व्यास देव जो बहुत बड़े, मतलब भगवान के लिटररी इनकर्नेशन है, शास्त्र का, भगवान के ही एक तरह से वो अवतार है व्यास देव. तो व्यास देव के पिताजी हैं पराशर मुनि. तो पराशर मुनि बोल रहे हैं कि भगवान का डेफिनेशन क्या है. तो भगवान का डेफिनेशन है कि भग मीन्स ऑपुलेंस और बान मीन्स हु पॉजेस. सो हम हाईलाइट कर रहे हैं एक लाइन, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, भग मीन्स ऑपुलेंस एंड वान मीन्स वन हु पॉजेस. तो जिनके पास सिक्स ऑपुलेंस है उन्हीं को हम लोग भगवान बोलते हैं. अब तक फिर क्वेश्चन आया कि अगर सिक्स ऑपुलेंस, तो ये सिक्स ऑपुलेंस क्या क्या है. तो फर्स्ट ऑपुलेंस है ऑल रिचेस. ऑल रिचेस मतलब भगवान उन्हीं को हम लोग बोल सकते हैं जिनके पास अनलिमिटेड रिचनेस है, अनलिमिटेड पैसा है, अनलिमिटेड एवरीथिंग अनलिमिटेड है. तो जैसे कृष्ण या नारायण कौन है, नारायण है लक्ष्मीपति. तो जित मेटेरियल वर्ल्ड में सब चाहता है कि मेरे पास थोड़ा लक्ष्मी आए, ठीक है, पर जो कृष्ण या नारायण है वो क्या है, जितनी भी लक्ष्मी है सारे लक्ष्मी के वो मतलब स्वामी है. तो पूरा लक्ष्मी किनका है, नारायण का है. तो समझ सकते हैं कृष्ण और नारायण कितने धनी है. तो मेटेरियल वर्ल्ड में जैसे कोई के पास थोड़ा सा भी धन रहता है, जैसे मेटेरियल वर्ल्ड में अभी सबसे धनी कौन है, एलन मस्क, ही इज द रिचेस्ट पर्सन नाउ. अभी शायद अमेज़न का जो ओनर है वो शायद दो नंबर में आ गया है. सो एनीवे कोई भी हो सकता है, दैट इज एलन मस्क, जेफ बेजोस और बिल गेट्स और रतन टाटा, मुकेश अंबानी, सो मेनी रिच पर्सन आर देयर. पर उनके पास भी क्या है, एक लिमिट तक वेल्थ है. वो ऐसा बोल सकते हैं कि पूरा वर्ल्ड में जितना वेल्थ है एवरीथिंग बिलोंग्स टू मी, वो कभी ऐसा नहीं बोल सकते, बिकॉज दे आर रिच पर्सन बट देयर रिचनेस इज ऑल्सो अप टू ए सर्टेन लिमिट. देयर इज, इट इज नॉट दैट दे हैव अनलिमिटेड वेल्थ. तो यह
पर भगवान जो है वो ऑल रिचेस है। तो कृष्ण के पास, अब हम देखेंगे कि कृष्ण के पास ऑल रिचेस है। हाँ, कृष्ण के पास ऑल रिचेस है, ऑल ही इज वेरी रिच पर्सन। हाउ वी कैन अंडरस्टैंड, जैसे कृष्ण जब द्वारका में थे तो द्वारका में वो 16108 जो रानी थी, तो 16108 रानी के लिए 16108 अलग अलग महल बनवाए थे। सो एंड ऑल द पैलेसेस आर फुल ऑफ वेरी वेरी कॉस्टली ज्वेल्स लाइक गोल्ड, डायमंड, एमरल्ड, पर्ल्स, ऑल द कॉस्टली ज्वेल्स ही यूज टू क्रिएट दैट क्रिएट द पैलेसेस। और क्या है, कृष्ण शास्त्र में ये भी बताते हैं कि कोई अगर जैसे गीता भगवत कृष्ण का जो ज्ञान है भगवत गीता, तो कृष्ण बोलते हैं कोई अगर गीता का ज्ञान देता है तो मैं उसके लिए ये कर सकता हूँ। और कृष्ण बोलते हैं, जैसे एक जगह बोलते हैं कोई अगर मेरे लिए यहाँ पे मंदिर बनाएगा मेटेरियल वर्ल्ड में, तो हम उसके लिए स्पिरिचुअल वर्ल्ड में उससे 1000 times मतलब बहुत ऑप्यूलेंट और बहुत बड़ा पैलेस बनाएंगे। तो आपको कौन मटेरियल वर्ल्ड में कोई ऐसा बोल सकता है कि आप अगर मेरे लिए छोटा सा अगर 1% का काम करेंगे तो आपके लिए 100% रिटर्न देंगे। पर कृष्ण बोल रहे हैं आप एक मंदिर बनाइए, आपके लिए हम बहुत बड़ा पैलेस स्पिरिचुअल वर्ल्ड में रख देंगे। सो बिकॉज कृष्ण हैज ऑल रिचनेस, दैट वाई कृष्ण कैन स्पीक दिस। सेकेंड इज ऑल स्ट्रेंथ। अब देख सकते हैं मेटेरियल वर्ल्ड में स्ट्रेंथ किसका कितना है और कृष्ण का स्ट्रेंथ कितना है। मेटेरियल वर्ल्ड में एक मोहम्मद अली बोल के था, एक बॉक्सर था, तो उसके वो मतलब बहुत बड़ा चैंपियन था, वो किसी को भी हरा सकता था। तो वो जब यंग था बहुत फाइट करता था, सो ही हैज सो मच प्राउड, ही वाज सो वेरी वेरी प्राउड ऑन हिज स्ट्रेंथ। बट क्या हुआ, जब उनका ओल्ड एज आ गया तो ओल्ड एज में ही वो इतना वीक हो गए कि वो एक तो जो जिसे हम लोग लाइट जला, जैसे कोई बड़ा कुछ जगह का इनॉग्रेशन होता है तो लैंप जलाते हैं हम लोग, तो लैंप जलाने के लिए बहुत समय कुछ फायर वुड देके लैंप जलाते हैं। सो ही डिड नॉट हैड द स्ट्रेंथ टू होल्ड द फायर वुड टू लीड द लैंप, सो इतने वीक हो गए थे। सो मेटेरियल वर्ल्ड में स्ट्रेंथ फर्स्ट नंबर, किसी के पास अनलिमिटेड स्ट्रेंथ नहीं है, और किसी के पास अगर स्ट्रेंथ है भी तो वो टेम्पररी है। जितना देर आपके पास यूथनेस रहेगा या आपका जो 20 to 30 years और 20 to 40 years और 20 to 30-35 years आपके पास स्ट्रेंथ रहेगा, पर एज द टाइम पासेस योर स्ट्रेंथ विल बी डिमिनिश। आप देख सकते हैं जो ओल्ड पर्सन, दे नीड ए स्टिक टू वॉक, सो बिकॉज दे लूज देयर स्ट्रेंथ। पर कृष्ण के साथ आप देख सकते हैं कि कृष्ण सबके साथ अपना जन्म के साथ साथ वो अपना स्ट्रेंथ दिखाए हैं। कैसे, वो जब जन्म के कुछ दिन बाद उन्होंने किनका वध किया, पुतना राक्षसी का वध किया, उसके बाद कालिया जो बहुत खतरनाक सर्प था, तो उसी सर्प के फन में कृष्ण ने नृत्य किया। उसके बाद आप देख सकते हैं कृष्ण बकासुर, अघासुर, सकटासुर, किनको वध नहीं किए कृष्ण। उसके बाद ये तो असुर का हो गया, अब देवता के साथ देखिए इंद्र कृष्ण के साथ फाइट करने का कोशिश किया। कैसे, जब गोवर्धन लीला हुआ तो इंद्र ने क्या किया, अनलिमिटेड बारिश बरसाए कृष्ण को फंसाने के लिए। अरे बोले कृष्ण क्या भगवान है, कृष्ण को तो हम आराम से हरा सकते हैं। पर कृष्ण ने अपना जब स्ट्रेंथ दिखाया, क्या किए, अकेले 7 दिन 7 रात एक छोटी सी उंगली में गोवर्धन पर्वत को पकड़ के रखे। सो दैट वॉज द स्ट्रेंथ ऑफ कृष्ण। देन कृष्ण के पास और क्या है, ऑल फेम है। कृष्ण के पास ऑल फेम, मतलब फेम मतलब क्या, फेमस। कृष्ण फेमस है, आप कोई भी आदमी को देख लीजिए, कृष्ण का गुण सब कोई गाता है, आइदर पॉजिटिव वे नेगेटिव वे कोई तरह से, एक्चुअली कृष्ण का ही नाम है सब जगह। जैसे कुछ भी मूवी बन रहा है, कैसे बन रहा है, तो कृष्ण का अलग अलग एक्टिविटी है, उसी का नकल करके आदमी लोग अभी मेटेरियल वर्ल्ड में मूवी बना रहे हैं। जो भी मूवी बन रहा है, अलग अलग फाइटिंग सीन हुआ, जो लव सीन हुआ, सो एवरीथिंग कम फ्रॉम कृष्णा। सो इट इज ओनली कृष्णास फेम, द मटेरियल वर्ल्ड, ऑल द सीन्स एंड ऑल द मूवीज विच यू आर सीइंग, नॉट दैट वल्गर थिंग्स दे आर, इट इज लाइक परवर्टेड थिंग, बिकॉज आपको पता ही है कि मटेरियल वर्ल्ड इज परवर्टेड रिफ्लेक्शन ऑफ स्पिरिचुअल वर्ल्ड। तो इधर सब कुछ स्पिरिचुअल वर्ल्ड का ही रिफ्लेक्शन है, बट इट इज इन परवर्टेड फॉर्म, मतलब इसको सब मिक्स कर देता है, हॉचपॉच कर देता है। बट द ओरिजिनल थिंग कम्स फ्रॉम स्पिरिचुअल वर्ल्ड।
जैसे आप सपोज समझ सकते हैं, सपोज आई परचेस वन हनी बॉटल, सो ओरिजिनल हनी कम फ्रॉम हनीकॉम्ब, बट द पीपल व्हाट दे आर डूइंग, दे आर मिक्सिंग मेनी थिंग्स इन दैट बॉटल, सो दैट इज कॉल्ड हनी बॉटल, बट एक्चुअल हनी इज नॉट प्रेजेंट. But that doesn't mean that honey is not present anywhere. Some places are there where original honey is also present. तो इसे उसी तरह से कृष्ण का actually जितना भी fame आप देख रहे हैं all belongs to Krishna. Then all beauty. तो कृष्ण का beauty तो कुछ बोलने का नहीं है because everyone is attracted with Krishna. Even the beautiful material world में जैसे जो beauty है आप देख सकते हैं कि material world में जो ब्यूटी है सो दे आर वेरी शॉर्ट टाइम ब्यूटी. जैसे किस कोई इफ सम गर्ल इज वेरी ब्यूटीफुल बट दैट ब्यूटी हाउ मच टाइम इट विल रिमेन विद हर, मे बी 20 years, 30 years, 40 years, बट आफ्टर दैट दैट ब्यूटी ऑल्सो गोज अवे. तो ऐसा बोला जाता है कि जो मेटेरियल वर्ल्ड का ब्यूटी है और जो हेवनली प्लैनेट्स का ब्यूटी है सो देयर इज 1000 times डिफरेंस. तो जो जैसे स्वर्ग में जो अप्सराएं होती है तो उनका ब्यूटी तो मेटेरियल वर्ल्ड में जो सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल है उनसे 1000 times ज्यादा होता है हेवनली प्लैनेट्स में ब्यूटी स्वर्ग लोक में. अब स्वर्ग लोक से जब आप ऊपर उठेंगे महर लोक ध्रुव लोक सत्य लोक तो 1000 times बढ़ के ब्यूटी बढ़ते जाता है. जैसे आप ब्रह्म लोक में चले जाएंगे तो ब्रह्म लोक में ब्यूटी मतलब मेटेरियल वर्ल्ड के साथ कुछ कंपेयर ही नहीं हो सकता है. जैसे मेटेरियल वर्ल्ड का जो ब्यूटी है उसके साथ आप 20 lakhs टाइम भी अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो ब्रह्मलोक का जो गर्ल्स का जो ब्यूटी होता है दैट आल्सो नॉट कंपेयर्ड. अब ब्रह्मलोक से आप जब बाहर चले जाएंगे जैसे आप वैकुंठ चले जाएंगे तो वैकुंठ में जो लक्ष्मी एंड लक्ष्मी देवी का जो ब्यूटी है दैट इज मोर देन द ब्यूटी ऑफ ब्रह्मलोक. एंड देन इफ यू गो टू गोलोक वृंदावन the beauty of the gopis are like unimaginable. आप imagine भी नहीं कर सकते इतना beautiful gopis are. And among the gopis, Radharani's beauty is topmost. So Radharani's beauty, so it is not any mundane beauty. It is the supreme beauty. So Radharani का beauty, material world का beauty, no comparison. Because one step you will go above, the beauty is increased by 1000 times. So Radharani ka and Radharani's beauty is topmost. So that Radharani is impressed by the beauty of Krishna. तो आप समझ सकते हैं कि कृष्ण कितने ब्यूटीफुल है. श्याम वर्ण के जो कृष्ण है बाल गोपाल, सो ही इज द मोस्ट ब्यूटीफुल, ही इज द टॉप मोस्ट ब्यूटीफुल. देन ऑल नॉलेज, कृष्ण के पास ऑल नॉलेज है. कैसे? कृष्ण ने भगवदगीता, ही स्पोक भगवदगीता 700 श्लोकास एंड ऑल द नॉलेज कम्स फ्रॉम कृष्णा. कैसे? जैसे ब्रह्मा जी ने ये जो मेटेरियल वर्ल्ड है इसका सृजन किया, ठीक है, मेटेरियल वर्ल्ड को क्रिएट किया, ब्रह्मा इज क्रिएटर, बट फ्रॉम वेयर ब्रह्मा गेट द नॉलेज ऑफ दिस क्रिएशन. तो ये जो नॉलेज है ये ब्रह्मा के पास कहां से आया? ये आया कृष्ण से. कृष्ण ने भगवान को इंटेलिजेंस, कृष्ण ने ब्रह्मा जी को इंटेलिजेंस दिया. तो जैसे भागवतम में एक श्लोक है, जन्मादियस्य यतो यन्वयात् इतरतश्चार्तेस्व अभिज्ञ स्वराट तेने ब्रह्मा हृदयादि कवये मुह्यन्ति यत्सूरया तेजो बारी इदमिथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना येन सदा निरस्त्र कुहकं सत्यं परम धीमहि. सो ये जो श्लोक है ये भागवतम का फर्स्ट श्लोक है. तो ये पहला श्लोक में ही बता रहे हैं क्या कृष्ण जन्मादि यश्य जन्म के भी परे है कृष्ण, और जो ब्रह्मा है तेने ब्रह्मा आदि हृदय आदि कवय, तो ब्रह्मा जी के हृदय में जो नॉलेज है वो कृष्ण ही दिए हैं. तो सोचिए कोई अगर एक कंप्यूटर बनाता है, जैसे चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर का इनोवेशन किया, तो हम लोग सोचते हैं चार्ल्स बेबेज इज सो ग्रेट, ही हैज वेरी गुड नॉलेज. तो और भी जैसे सोचिए बड़ा बड़ा साइंटिस्ट है, बड़ा बड़ा नासा का साइंटिस्ट है, एस्ट्रोनॉट्स है, या और जो बहुत बड़ा बड़ा चीज इनोवेट कर रहे हैं, सो वी थिंक दैट दे आर द बेस्ट नॉलेजेबल पर्सन. पर आप देखिए ये जो मेटेरियल वर्ल्ड है तो
इन कंपेयर्ड विथ अनलिमिटेड यूनिवर्स, इतना यूनिवर्स है, उस यूनिवर्स के कंपेयर में ये जो मेटेरियल वर्ल्ड है कितना छोटा है, बहुत छोटा है। और इस मेटेरियल वर्ल्ड में कोई अगर कुछ क्रिएट करता है तो हम लोग सोचते हैं उसका इतना नॉलेज है। तो आप सोचिए जो ये पूरा मेटेरियल वर्ल्ड को क्रिएट किया है, ऑल द यूनिवर्सेस, इतना सारा चंद्र सूर्य, इतना प्लेनेटरी सिस्टम है, इतना नदी है, ये अलग अलग जो पूरा मेटेरियल वर्ल्ड को जो क्रिएट किया गया है, अलग अलग चल लोक है, स्वर्ग लोक, महर लोक, भूलोक, अतल बीतल, तरातल, पाताल, सो वो जो क्रिएट किए हैं वो कितना नॉलेज होगा उनके पास, समझ गए? कौन क्रिएट किया है? ब्रह्मा जी क्रिएट किए हैं। तो ब्रह्मा जी का नॉलेज बहुत बड़ा ना, बहुत महान नॉलेज है, बहुत महान ज्ञानी है ब्रह्मा जी। अब ब्रह्मा जी को यह ज्ञान कहां से मिला? कृष्ण से मिला। तो कृष्ण का नॉलेज हम लोग समझ सकते हैं यहां से कि कितना ज्यादा नॉलेज कृष्ण के पास है। एंड देन कृष्ण इज ऑल रिनंसिएशन। ऑल रिनंसिएशन मीन्स तीव्र वैराग्य। तो कृष्ण एक्चुअली, कृष्ण का जितना भी एक्टिविटी है वो क्यों, किस लिए वो परफॉर्म करते हैं? वो कृष्ण अपने भक्तों को सुख देने के लिए प्रदान वो सब एक्टिविटी करते हैं। बट दैट डजंट मीन कि कृष्ण वो सबसे अटैच्ड है। कृष्ण बोलते हैं कि आई एम डूइंग द कर्मा, बट कर्मा नेवर बाइंड्स मी, और आई एम नेवर अटैच्ड विद द कर्मा। जैसे मेटेरियल वर्ल्ड में अगर हम लोग कुछ करते हैं तो हम लोग क्या था? उससे अटैचमेंट हो जाता है। पर कृष्ण कोई भी एक्टिविटी करते हैं वो उससे कभी भी अटैच्ड नहीं रहते। कृष्ण हमेशा मतलब रिनंसिएट है, मतलब कृष्ण इज नेवर अटैच्ड विद एनीवन। एंड कृष्ण, इफ समथिंग कृष्ण इज डूइंग, ही इज डूइंग बिकॉज दैट इज द विल ऑफ हिज डिवोटीज। जैसे कृष्ण गोपी के साथ जो अलग अलग मतलब एक्टिविटी कर रहे हैं वृंदावन में, सो दैट गोपीज, हु आर द गोपीज? दे आर द ऋषि in their last life who had the desire to dance with krishna। to wo bade bade rishi the, to wo rishi kyunki unka desire tha ki krishna ke sath unko dance karna hai, that's why they got the body of a gopi and they dance with krishna। so that is the desire of the devotees that krishna is fulfilling। it doesn't mean that krishna is attached with them, krishna is tibra bairagi। that's why krishna came in the form of chaitanya mahaprabhu and took sannyas। तो कृष्णा जो वृंदावन में रास भी रचा सकते हैं, वो मायापुर में आके सन्यास भी ग्रहण करके एज ए सन्यासी भी अपना जीवन जी सकते हैं। सो दैट इज द क्वालिटी ऑफ कृष्णा। कृष्णा इज द बिगेस्ट रिनंसिएट। सो अब आप लोग विचार करके देखिए कि आप कृष्ण को छोड़ के अगर किसी को भगवान बोलते हैं या मानते हैं तो उनके पास क्या ये 6 गुण है, ये 6 ऑपुलेंस क्या फुल है? जैसे बहुत जन बोल सकता है डेमी गॉड इज ऑल्सो गॉड। तो आप देख सकते हैं कि कैसे इंद्र कृष्ण से परास्त हो जाते हैं। इंद्र को भी ये डाउट होता है कि क्या कृष्ण भगवान है। तो इंद्र ने अलग अलग तरह से परीक्षा किया कृष्ण को, कृष्ण का भगवान है या नहीं, प्रूफ करने के लिए। जैसे कृष्ण गोवर्धन लीला, आपको थोड़ा देर पहले हम बताएं, तो गोवर्धन लीला से प्रूफ हो गया कि कृष्ण भगवान है क्योंकि इंद्र को हरा दिए वो। सिमिलरली जब कृष्ण वृंदावन के जो ब्रज के जो जंगल है, अलग अलग कंदर है, कंदर में जाके जब कृष्ण अपने गोप सखा के साथ बैठ के भोजन करते थे तो कृष्ण क्या करते थे, सारे गोप गोपा अलग अलग अपने घर से खाना लेके आते थे। जैसे सुबल सखा हुआ, सुदामा सखा हुए, तो उन लोग लेके आते थे। सो उनके जो मम्मी होती थी वो उनको अलग अलग तरह से पकवान बना के देती थी, ये कृष्ण को तुम खिलाना, तुम कृष्ण को ये खिलाना, बिकॉज एवरीवन लव कृष्ण। तो वो सब कृष्ण के लिए खाना लेके आते थे और कृष्ण क्या करते थे, उनका जूठा खुद खाते थे, खुद का जूठा उनको खिलाते थे। तो ब्रह्मा एक दिन जा रहे थे वृंदावन के आसपास से, तो वो देखे कृष्ण को और उनको डाउट हुआ, अरे ये कैसे भगवान हो सकते हैं? भगवान कभी क्या दूसरा का जूठा खा सकते हैं क्या? ऐसा भगवान तो हो ही नहीं सकता। तो फिर ब्रह्मा को डाउट हुआ कि ठीक है एक टेस्ट करते हैं कि ये क्या ये भगवान है। तो ब्रह्मा जी क्या किए, कृष्ण के जितने जो गोप सखा थे, जो कृष्ण के साथ उस कंदर में जो वन भोज होता था, जो फीस्ट होता था, उस फीस्ट में जो पार्टिसिपेट करते थे जो गोप सखा, तो उन सब गोप सखा को चोरी कर लिए। और क्या किए, गोप सखा और जो गाय थी, बछड़े थे, तो ब्रह्मा जी ने सबको चुरा लिया। कृष्ण थोड़ी देर थोड़ी मतलब कृष्ण का थोड़ा सा मतलब ध्यान भटका
तो उसी टाइम में ब्रह्मा जी क्या किए, सारे गोप बाल और जितने भी गाये थी बछड़े थे सबको चुरा के लेके चले गए और उनको योग निद्रा में सुला दिए। अब कृष्ण क्या कर रहे हैं, कृष्ण ढूंढ रहे हैं सीतामा, सुबल, वेयर आर यू। अब कृष्ण बुला रहे हैं पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। फिर कृष्ण बांसुरी बजाते थे, उस बांसुरी बजाने से गाय जहां भी मतलब कुछ चर रही थी, चरती रहती है, तो वो हमेशा वापस आ जाती है कृष्ण का बंसी सुन के। क्योंकि कृष्ण का जो बंसी है, कृष्ण अलग अलग टाइप का ट्यून बजाते हैं। जैसे सोचिए उनको दोस्तों को बुलाना है तो वो ऐसा ट्यून बजाएंगे तो जो सिर्फ उन दोस्तों को ही सुनाई देगा, उनकी मम्मी को नहीं सुनाई देगा, या जो जो अलग अलग जानवर है उनको नहीं सुनाई देगा। या सोचिए कृष्ण गाय और बछड़े को बुलाना चाहते हैं तो वो ऐसा ट्यून बजाते हैं जो कि ओनली गाय और बछड़े को सुनाई देगा, उनके दोस्त को या अलग अलग लोगों को कोई को नहीं सुनाई देगा। सो कृष्ण हैड दैट पावर, सो कृष्ण के पास वो पावर था या पावर है, तो जिससे वो अलग अलग तरह के ट्यून बजाते थे। तो दिस टाइम ही प्लेड द ट्यून बाई विच ही कॉल्ड ऑल द काउज एंड काफ्स टू कम बैक, पर कोई भी गाय और बछड़े वापस नहीं आ रहे थे। तो फिर कृष्ण को डाउट हुआ कि क्या बात है, ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ। तो देन वो तो परम पुरुषोत्तम भगवान है, सब नॉलेज के वही मतलब अंतिम नॉलेज है, तो उनसे कुछ भी कोई कैसे छुपा सकता है। तो कृष्ण ने देख लिया कि ब्रह्मा जी क्या किए, सारे बछड़े को और सारे गोप सखा को चोरी करके लेके गए। तो कृष्ण क्या किए, खुद का बॉडी से अलग अलग गोप सखा को प्रकट किए, जैसे उनका बॉडी से और एक कृष्ण निकले जो कि सुबल बन गए, और एक कृष्ण अपना बॉडी से और एक कृष्ण को निकाले जिससे मधुमंगल बन गए, और कृष्ण का बॉडी से कुछ कृष्ण गाय बन गए, बछड़े बन गए, और सब वृंदावन में चले गए। और कोई भी पहचान नहीं सका कि जैसे जैसे मधुमंगल जब अपना घर में गया तो ओरिजिनल मधुमंगल अभी कहाँ है, ओरिजिनल मधुमंगल ब्रह्मा जी के पास है, ब्रह्मा जी उनको ब्रह्मलोक में लेके योग निद्रा में सुला दिए। तो अभी जो मधुमंगल के घर में जो मधुमंगल आए हैं वापस वृंदावन के कंदर से कृष्ण के साथ खेल के, तो वो मधुमंगल कौन है, वो मधुमंगल है कृष्ण का बॉडी से निकला हुआ और एक कृष्ण जो मधुमंगल का रूप लिए हैं। तो ब्रह्मा जी सोच रहे हैं कि अब योग निद्रा में एक साल हो गया, एक साल से सारे गोप बालक और जितने बछड़े हैं गाय हैं सब सो रहे हैं, और ब्रह्मा जी सोच रहे हैं कि क्या बात है, एक साल हो गया अभी तक वृंदावन में कुछ हंगामा नहीं हुआ कि इतने सारे गोप बालक कहाँ गए, इतनी सारी गाय कहाँ गई। तो जैसे हम लोग देखते हैं कि गांव में अगर कोई एक बच्चा खो जाता है तो कितना हलचल मच जाता है, पुलिस में रिपोर्ट लिखाना पड़ता है, अलग अलग जगह पोस्टर पड़ जाता है कि मिसिंग, सो मिसिंग करके पोस्टर आता है, पेपर में न्यूज आता है और टेलीविजन में न्यूज आ जाता है। सो एक बच्चा खोने से इतना हलचल मचता है, वृंदावन में तो इतने सारे गोप बाल, इतनी सारी गाय, इतनी सारी भैंस को लेके आ गए, अभी तक कुछ हलचल नहीं मचा। तो ब्रह्मा जी को डाउट हुआ कि क्या हो सकता है। तो ब्रह्मा जी क्या किए, ब्रह्मा जी वृंदावन में फिर से आए और आके देखते हैं कि अरे राम राम, ये तो बहुत खतरनाक है, जितने सबको हम चोरी करके लेके गए थे वृंदावन से ब्रह्मलोक, ये सब तो यहीं पे खेल रहे हैं, सो हाउ इज इट पॉसिबल, सब तो मेरे साथ योग निद्रा में सोए हुए हैं, पर सेम सुबल, सुदामा, मधुमंगल, गाय, बछड़े सब खेल रहे हैं, तो हाउ इज इट पॉसिबल। फिर कृष्ण उनको उनको मतलब नॉलेज दिए और कृष्ण उनको सबक सिखाए कि अरे ब्रह्मा, तुम एक्चुअली मतलब यू हैव द नॉलेज बट यू शुड नॉट प्राउड ऑन योर नॉलेज, बिकॉज भगवान मतलब ऐसा नहीं कि एकदम राज सिंहासन में बैठे रहेंगे हमेशा, भगवान का ड्रेस में मुकुट पहन के, डंडा उंडा लेके, एंड हमेशा मतलब उनको कोई फैनिंग करते रहेगा, मयूर पंख से पंखा करते रहेगा, दैट इज भगवान। नो, दैट इज वन पार्ट ऑफ भगवान, बट इट इज नॉट दैट भगवान इज एवरी टाइम लुक्स लाइक भगवान। जैसे आप जैसे समझ सकते हैं एक एग्जांपल से, जैसे प्राइम मिनिस्टर हुआ, तो जैसे प्राइम मिनिस्टर ही इज प्राइम मिनिस्टर ऑफ वन नेशन, बट एंड ही फॉलो ऑल द एटिकेट्स इन द
प्राइम मिनिस्टर ऑफिस और पीएमओ ऑफिस, तो उनको जितना भी एटिकेट्स है वो सब फॉलो करते हैं. बट द सेम प्राइम मिनिस्टर व्हेन ही रिटर्न टू हिज होम, सो विल ही फॉलो ऑल द एटिकेट्स व्हाट ही यूज्ड टू डू इन द पार्लियामेंट पीएमओ ऑफिस? नो. प्राइम मिनिस्टर घर में जाके ही विल वेयर नॉर्मल आउटफिट फॉर स्लीपिंग, ही विल सिट इन द फ्लोर, ही मे सिट इन द फ्लोर विद हिज मदर एंड टेक वेरी सिंपल डिनर. He can walk around, and he like and if he has child in his home, he can play with his child. So actually, because he is in his home, so office or home different hota hai. Similarly, Krishna, wo jab Vrindavan mein rehte hain, to Vrindavan kya hai? Unka ghar hai. So he perform different activity which may look like ordinary activity, but not like godly activities. But it doesn't mean that Krishna is not a god. कृष्ण हमेशा भगवान है. तो ब्रह्मा जी जो नॉलेज के पुरुषोत्तम, मतलब नॉलेज के सबसे ज्यादा नॉलेज है उनके पास, वो भी फिर प्रेयर करते, प्रार्थना करते हैं भगवान को, स्तुति करते हैं कि हे कृष्ण, ये मेरा बहुत बड़ा गलती हुआ कि हम आपको पहचान नहीं पाए. बड़े बड़े योगी, बड़े बड़े ऋषि आपको नहीं पहचान सकते हैं, तो हु एम आई टू आइडेंटिफाई, मैं कैसे पहचान सकता हूँ? तो मेरा जो अपराध हुआ आप क्षमा कीजिए, और हम अभी मन प्राण से स्वीकार करते हैं कि आप ही सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड हेड है. तो आप देख सकते हैं कि मेटेरियल वर्ल्ड में ब्रह्मा से बड़ा कोई हो नहीं सकता. जैसे बाकी जो डेमी गॉड्स है, काली, दुर्गा, सो दे आर लाइक इज एन कंपेयर टू द डिग्री ऑफ क्वालिफिकेशन और डिग्री ऑफ लेवल, सो ब्रह्मा से नीचे ही है सब. तो ब्रह्मा भी स्वीकार कर रहे हैं कृष्ण को भगवान, तो ब्रह्मा भी परास्त हो गए भगवान के, कृष्ण के पास. तो इससे हम समझ सकते हैं कि कैसे कृष्ण ही सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड है. उसके बाद नेक्स्ट है, हु इज गॉड? यहां से देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, इन द बाइबल जीसस ऑलवेज कॉल्ड हिमसेल्फ द सन एंड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड क्राइस्ट. तो अब ये हम लोग हिंदू गॉड के बारे में समझ गए. तो हिंदू में हम लोग, सनातन धर्म में हम लोग क्या मानते हैं? कृष्ण ही भगवान है. प्रूफ हो गया, क्योंकि उनके पास 6 रिचेस हैं. और एक तो क्या प्रूफ हुआ कि बड़े बड़े डेमी गॉड्स भी कृष्ण से परास्त होके कृष्ण को भगवान स्वीकार कर लिए हैं. तो अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप में. नेक्स्ट स्टेप क्या है? अब तब क्या, अगर हिंदू धर्म के बाहर कुछ धर्म नहीं है, ओके, लेट्स कम टू द अनदर रिलीजियन. अनदर रिलीजियन इज क्रिश्चियन रिलीजियन. तो क्रिश्चियन रिलीजन में सबसे बड़े प्रीचर कौन हुए? जीसस क्राइस्ट, जीसु क्रिस्ट. तो जीसु क्रिस्ट या जीसस क्राइस्ट क्या बता रहे हैं? जीसस क्राइस्ट बता रहे हैं दैट आई एम नॉट गॉड, मैं भगवान नहीं हूं, बट आई एम द सन ऑफ गॉड. तो मतलब जीसस क्राइस्ट बोल रहे हैं मैं, आई एम सन ऑफ गॉड. फिर तो जीसस क्राइस्ट को अगर पूछा गया तो देन हु इज गॉड, देन जीसस क्राइस्ट बोल रहे हैं क्राइस्ट इज गॉड. अब तो ये जो क्राइस्ट है, तो ये क्राइस्ट कहां से आया? क्राइस्ट का तो कुछ मीनिंग होगा, या क्राइस्ट वर्ड का तो कुछ मतलब होगा. क्राइस्ट क्या है? तो डिक्शनरी खोजेंगे तो ग्रीक डिक्शनरी में दिखेगा कि जो ये क्राइस्ट है, एक्चुअली कृष्ण को ग्रीक वर्ड में क्राइस्ट कहते हैं. क्राइस्ट मीन्स ऑल एट्रैक्टिव, कृष्ण मीन्स ऑल एट्रैक्टिव. तो मतलब जो सबको आकर्षण करते हैं वही पर सुप्रीम पर्सन है. तो हम लोग जिनको कृष्ण के नाम से पूजा करते हैं, क्रिश्चियन लोग, वही सेम त्रिभंग मुरलीधारी सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड कृष्ण को क्राइस्ट के रूप में पूजा करते हैं. नेक्स्ट है, फिर ये हो गया हिंदू, हो गया क्रिश्चियन, हो गया नाउ मोहम्मेडन मुस्लिम. तो मुस्लिम में जो मोहम्मद है, मोहम्मद मुस्लिम धर्म का प्रचार कर रहे हैं, प्रीचर हैं. तो बहुत जन को डाउट हो सकता है कि मोहम्मद ही क्या अल्लाह है. तो एक्चुअली मोहम्मद जो है, मोहम्मद अल्लाह नहीं है. मोहम्मद क्या है? मोहम्मद एक्चुअली प्रोफेट है. प्रोफेट मतलब क्या? जो गॉड का कुछ प्रोफेसी रहता है, तो उस प्रोफेसी को जो प्रीच करते हैं, जो प्रचार करते हैं, उनको प्रोफेट कहा जाता है. तो मोहम्मद जो थे वो इस्लाम धर्म का प्रचार किए हैं. तो मोहम्मद क्या किए? मोहम्मद ने खुद ने बोला है कि जी भगवान कौन है. मोहम्मद से पूछा गया भगवान कौन है, तो भगवान, तो मोहम्मद बोले जो भगवान खुदा है. तो ये खुदा कौन है? तो यही वो कृष्ण ही खुदा के रूप में मुस्लिम लोग
पूजा करते हैं। तो मुस्लिम आप देख सकते हैं बहुत अलग अलग तरह के मुस्लिम होते हैं, कुछ कुछ सूफी मुस्लिम होते हैं, जैसे कबीर थे, सेंट कबीर। सो कबीर ऐसे मुस्लिम थे जिनको मुस्लिम लोग भी मानते थे, हिंदू लोग भी मानते थे, बिकॉज ही वॉज, क्योंकि कृष्ण ही अल्लाह है, कृष्ण ही खुदा है, तो उसमें डिफरेंस एक्चुअली कुछ नहीं है। बट सम मुस्लिम दे पुट सम एजेंडा, देयर ओन एजेंडा एंड प्रूव समथिंग एल्स, बट द रियल मुस्लिम्स दे नेवर डिस्क्रिमिनेट, और नेवर रियल हिंदू दे नेवर डिस्क्रिमिनेट दैट कृष्ण इज डिफरेंट, हिंदू इज डिफरेंट। आप देख सकते हैं चैतन्य लीला में भी आप देख सकते हैं जो हरिदास ठाकुर है, तो हरिदास ठाकुर क्या बोल रहे हैं, उनको जब बोला गया है कि अरे आप तो मुस्लिम कुल में जन्म लिए हैं, तो आप फिर अल्लाह का नाम छोड़ के कृष्ण का नाम क्यों चैंटिंग कर रहे हैं, हरिदास ठाकुर से वो काजी जो है, काजी ये पूछते हैं कि आप अल्लाह का नाम छोड़ के कृष्ण का नाम क्यों चैंटिंग कर रहे हैं। तो हरिदास ठाकुर क्या बोलते हैं, हरिदास ठाकुर बोलते हैं कि आप जिसको अल्लाह बोलते हैं वो सेम पर्सन कृष्ण है, या कृष्ण अल्लाह में कोई डिफरेंस नहीं है। कृष्ण का नाम जो है, कृष्ण का नाम से जो कृष्ण हम लोग इंडिकेट करते हैं, अल्लाह का नाम से हम लोग वही कृष्ण को इंडिकेट करते हैं। भगवान एक ही है, नाम अलग अलग है। आप जल बोलिए, निधु बोलिए, जलम बोलिए, वाटर बोलिए, पानी बोलिए, जल बोलिए, सो ऑल द नेम्स आर द सेम, सेम इंडिकेटिंग सेम ऑब्जेक्ट। तो आप अल्लाह से जिस पर्सन को बोल रहे हैं, हम कृष्ण से वही पर्सन को बोल रहे हैं। तो फिर काजी बोला ठीक है, अगर अल्लाह से आप, हम जिस पर्सन को बोल रहे हैं, कृष्ण से आप उसी पर्सन को अगर बोल रहे हैं, तो फिर आप अल्लाह का नाम चैंटिंग कीजिए। तब हरिदास ठाकुर क्या बोलते हैं कि नहीं, भगवान का अलग अलग नाम है, पर मेरे को कृष्ण नाम ज्यादा पसंद है। तो आप कैसे समझ सकते हैं, जैसे सभी सोचिए, इफ ए गर्ल इज इन लव विथ ए बॉय, ठीक है, सपोज कोई लड़के से किसी लड़की प्रेम कर रही है, तो अब लड़का का अलग अलग नाम होता है, एक तो गुड नेम होता है जो उनका स्कूल में नाम होता है, एक नेम होता है निक नेम जो उनके पेरेंट्स बुलाते हैं। बट व्हेन गर्ल इज इन लव विद द बॉय, तो क्या होता है, गर्ल क्या होता है, बहुत समय बॉय का कुछ नाम रखते हैं, बाबू, सोना, अलग अलग नाम रखते हैं, एंड उसी नाम से उनको उनको पुकारते हैं। व्हाई? बिकॉज दैट नेम इज मोर लविंग टू हर। अगर सोचिए कोई का नाम है विद्याधर, ठीक है, अब एंड सम गर्ल इज इन लव विद दैट विद्याधर, तो ऐसा नहीं कि उस लड़की को हमेशा उस लड़के को विद्याधर नाम से ही बुलाना होगा। इफ द गर्ल समवन समटाइम पुट सम लव लविंग नेम, जो प्रेम से कुछ नाम रखती है, उसी नाम से बुलाती है। सो व्हाट नेम यू विल चैंट, दैट इज अप टू यू, दैट व्हिच नेम इज डेवलपिंग मोर लव विद इन योरसेल्फ। बट it is not that if I am chanting Krishna and he is chanting Allah, both are indicating different persons. No, person is same, but Krishna naam se mere ko jyada prem hai. Haridas Thakur bol rahe hai, Krishna naam se mere ko jyada prem hai, because that name is more loving name. Ye naam mere ko jyada prem wala naam lagta hai. That is that name which help me to reciprocate with Krishna. जैसे आपको अभी समझाए, लविंग नाम से अगर बुलाते हैं तो वो और ज्यादा रिलेशन क्लोज होता है, और ज्यादा मतलब प्रेम डेवलप होता है। सो दैट्स व्हाई कृष्णा, क्रिस्ट एंड खुदा, अल्लाह, दे आर सेम पर्सन, बट व्हाई वी शुड चैंट कृष्णाज नेम और कृष्णा, बिकॉज द नेम इज एक्सट्रीमली लवेबल नेम, एंड दिस इज वन रीजन। Another reason is this name is coming through Guru Parampara. So Guru is giving this name. That's why we are chanting Krishna's name. Next. हाँ, अब देखिए, आप कोई भी शास्त्र पढ़ेंगे तो जैसे सपोज अलग अलग शास्त्र में कोई भी नहीं बोलेगा कि मैं भगवान हूं, बोल नहीं पाएगा। कोई भी शास्त्र आप उठा लीजिए, दूसरा आप इंद्र अगर कहीं पे कुछ बोल रहे हैं तो इंद्र नहीं बोलेंगे कि मैं ही भगवान हूँ, या दुर्गा कहीं पे नहीं बोलेंगी, मदर दुर्गा नेवर सेड दैट आई एम लॉर्ड, आई एम द सुप्रीम लॉर्ड, और या आप माँ काली जो होती है वो कहीं नहीं बोलेगी आई एम द सुप्रीम लॉर्ड, या शनिदेव कहीं पे नहीं बोलेंगे कि मैं ही भगवान हूँ। पर कृष्ण ही एकमात्र परम पुरुष है जो कि बोलते हैं कि मैं ही भगवान हूँ, ईश्वर परम कृष्ण। ये क्या, कौन बोल रहा है ये वो जो है, ये वर्स है, ये ब्रह्मा जी बोल रहे हैं। ब्रह्मा जी क्या बोल रहे हैं, ईश्वर परम कृष्ण
सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंदा सर्व कारण कारणम। तो परमेश्वर कौन है? ईश्वर परम कृष्ण, कृष्ण ही परमेश्वर है, ये ब्रह्मा जी बोल रहे हैं। और कृष्ण क्या कर रहे हैं? कृष्ण भगवत गीता में बोल रहे हैं कि आई एम द क्रिएटर, आई एम एवरीथिंग, आई एम क्रिएटर डिस्ट्रॉयर, हम बीज प्रद पिता, हम तुम्हारे सारे, हम सीड गिविंग फादर हैं। सो कृष्ण प्रूफ कर रहे हैं। और देखिए भगवत गीता में कहीं पे ये नहीं लिखा हुआ है कि कृष्ण वाच, क्या लिखा हुआ है? श्री भगवान वाच, भगवान बोल रहे हैं। तो इससे क्या इंडिकेट हो रहा है? भगवत गीता कौन बोला है? भगवत गीता बोले हैं स्वयं कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का ज्ञान दिया है। पर भगवत गीता में क्या लिखा हुआ है? श्री भगवान वाच। इसका मतलब यहां से भी प्रूफ होता है कि कृष्ण ही भगवान है। अब नेक्स्ट है भगवान में से, अब जैसे अब भगवान हो गया तो भगवान में अब अलग अलग लीला या अलग अलग गुण में से उनका अलग अलग नाम होता है। जैसे लॉर्ड राम इज ऑल्सो भगवान एंड कृष्ण इज ऑल्सो भगवान। पर कृष्ण और राम में क्या डिफरेंस है? जो राम है, राम को कहा जाता है मर्यादा पुरुषोत्तम और कृष्ण को कहा जाता है परम पुरुषोत्तम या लीला पुरुषोत्तम, क्योंकि कृष्ण अलग अलग तरह का लीला करने के लिए इस धरती में प्रकट हुए हैं। और राम जी क्या किस लिए प्रकट हुए थे? वो कुछ स्टैंडर्ड बनाने के लिए, मर्यादा बनाने के लिए कि हाउ शुड बी ए रियल हस्बैंड, हाउ शुड बी ए रियल सन, हाउ शुड बी ए रियल फादर, हाउ शुड बी ए रियल किंग। सो हर चीज का एक तो स्टैंडर्ड वो सेट करने के लिए आए हैं, मर्यादा कि ये स्टैंडर्ड होना चाहिए। सो दैट इज द पर्पस ऑफ डिसेंडेंस ऑफ राम। बट कृष्णा का डिसेंडेंस क्या हुआ? कृष्णा डिसेंड्स टू परफॉर्म डिफरेंट टाइप्स ऑफ लीला टू गिव हैप्पीनेस टू हिज डिवोटीज। तो ये पर्पस है कृष्णा का। तो अब एक छोटा एक्सरसाइज है जो आपको करना है, ठीक है? ओके, सो एक एक जन को एक एक घर फिलअप करना है, ठीक है? सो आई विल स्टार्ट विथ, ओके, आई विल स्टार्ट विथ निशांत। सो निशांत, यस प्रभु, आर यू एबल टू सी द क्वेश्चंस? यस प्रभु, एक टेबल है तो आपको एक टेबल बताना है कि कौन क्या होगा, बोलिए। ओके प्रभु, बोल रहा हूँ। ऑल अट्रैक्टिव गॉड बाय हिज फुलनेस इन सिक्स ऑपुलेंस, कृष्णा का आई, वन का आई, वन का है आई। ओके, सो कृष्णा है ऑल अट्रैक्टिव। ओ वो तो दिया हुआ है प्रभु, मैं सेकंड से बताता हूँ। हाँ हाँ, एक एक का दिया हुआ है, वन का होगा आई दिया हुआ है, आप सेकंड का बताइए। अल्लाह अ मैसेंजर ऑफ प्रॉफिट, अ मैसेंजर ऑफ गॉड, खोदा, टू का के। ओके, टू का के एक्चुअली नहीं हुआ। देखिए प्रॉफिट एंड मैसेंजर, सॉरी, एक सेकंड, एक सेकंड निशांत, सो आप ये बताइए कि प्रॉफिट एंड मैसेंजर ऑफ गॉड खोदा, ये प्रॉफिट कौन है? चलिए थर्ड में पहले हम डिस्कस किए, ये मोहम्मद है, मोहम्मद, एग्जैक्टली ये मोहम्मद है, अल्लाह नहीं है। ओके, सो अल्लाह कौन है? अनदर नेम फॉर श्री कृष्णा, अनदर नेम ऑफ श्री कृष्णा। ओके, सो और कोई बता सकता है? एनीवन एल्स कैन गेस अल्लाह क्या होगा? पूजी जी, जी हु सेड? सूरज, सूरज। ओके, सो अल्लाह का सूरज ने बताया, ऑल अलमाइटी। ओके, सो अब देखते हैं यहाँ पे आंसर। हाँ ठीक है, अभी ये इसको पकड़ते हैं, अल्लाह के अलमाइटी पकड़ते हैं। अब जियोवा, जियोवा कौन है? Mm.
जियोवा मीन्स एक्चुअली आप लोग को दिखाना नहीं हुआ, यहाँ पे जियोवा का दिया हुआ है। जियोवा एक्चुअली होता है द ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट को हम लोग जियोवा कहते हैं। ओके, एंड देन क्राइस्ट, क्राइस्ट का होगा द अनदर नेम ऑफ श्री कृष्णा इज क्राइस्ट। ओके, अब नेक्स्ट मर्यादा पुरुषोत्तम, कोई एक जन बोलिए मर्यादा पुरुषोत्तम कौन है? लॉर्ड राम एन आइडियल, इफ लॉर्ड राम एन आइडियल एग्जांपल ऑफ ह्यूमन टू फॉलो, इफ या मर्यादा पुरुषोत्तम इज इफ। ओके, सो आई विल आस्क, देन यू जस्ट रेज योर हैंड्स। ओके, हु नो, देन ही रेज योर हैंड, देन आई एम आस्किंग दैट जीसस, जीसस का क्या होगा? जिसको इसको पता है वो अपना हाथ, हैंड रेज कीजिए। कौन बोलेगा? प्लीज रेज योर हैंड्स हु नो द आंसर। आई कैन प्ले प्रभुजी। हु इज दिस? सूरज नहीं, वरुण प्रभुजी। वरुण, ओके वरुण, यू स्पीक। सर प्रभुजी, डी सन ऑफ गॉड, जीसस इज सन ऑफ गॉड, यस करेक्ट। नेक्स्ट, या इश्क इन इस्लाम, सो व्हाट इट विल बी? आई जस्ट एक्सप्लेन टू वर्ड्स, इश्क एंड रू in Islam, so what isk means? I can, and anyone else? Subrajyoti Chakravarti. Yes, Subrajyoti Chakravarti, you can speak. E for love. E for spiritual love. Isk in Islam is spiritual love, right? So just check from here. So isk means spiritual love, correct answer. Then ru in Islam, what will be ru in Islam? Soul, J. Okay, soul. Ru in Islam is soul. Then seven Muhammad ka kya hoga? Direct mat boliye. Let others also give the opportunity to speak. Muhammad, who will Muhammad? Anyone, any? K. Prophet and messenger of God. Yes. Okay. So I hope that you got your answers now. Then Purna Purusottam is Krishna, who is the ultimate and complete God. So this like this. So इधर से आप लोग को, यहाँ से आप लोग को क्लियर हो गया है कि कृष्ण कौन है, मोहम्मद कौन है, अल्लाह कौन है, क्राइस्ट कौन है, जीसस कौन है, भगवान कौन है। सो दिस कॉन्सेप्ट विल बी क्लियर फ्रॉम दिस टेबल, राइट? सो नाउ नेक्स्ट सेक्शन ऑफ द, अब ये तो हो गया कि हम लोग एक तो मतलब कॉमन प्लेटफॉर्म में एक्सप्लेन किया कि कृष्ण कैसे, कृष्ण भगवान है। नाउ वी विल टुक सम वर्सेस फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स which will give more elaborate explanation about Krishna becoming a god. ठीक है, तो ऋग वेदा में एक श्लोक आता है कि अपश्यम गोपम अनिपद्य मानाम। So that first meaning is I saw a cowherd boy गोपाल कृष्णा who is unfallible. तो बोले कृष्णा को हम देखें, मतलब ऋग वेद में बोला गया है कि कृष्णा गोपाल जो कृष्ण है, जो cowherd boy है, वो अनफॉलेबल है। अनफॉलेबल कौन है? अच्युत।
अच्युत किसे कहते हैं? कृष्ण को कहते हैं। तो अच्युत एकमात्र भगवान ही अच्युत हो सकते हैं, जो कि कभी भी अपने स्टैंडर्ड से नीचे नहीं आ सकते। दैट इज हाईएस्ट स्टैंडर्ड ही ऑलवेज फॉलो, दैट इज अच्युत कृष्णा। ये ऋग्वेदा का श्लोक है। नाउ नेक्स्ट श्लोक, ये जो श्लोक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट श्लोक है। तो आई रिक्वेस्ट डिवोटीज प्लीज रिसाइट विथ मी दिस श्लोक। तो ये जो श्लोक है ये शंकराचार्य, तो शंकराचार्य जो है वो बहुत ही फेमस मायावाद है, मायावादी है। तो वो भी देखिए कैसे कृष्ण को सुप्रीम भगवान मान रहे हैं। और गीता का जो गीता महात्म्य है उसमें शंकराचार्य बता रहे हैं कि कृष्ण कैसे भगवान है। तो ओके, सो एवरीवन प्लीज अनम्यूट एंड रिसाइट विथ मी। ओके, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एको देवो देवकी पुत्र एवा, एको देवो देवकी पुत्र एवा, एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि, एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि, कर्मापि एकं तस्य देवस्य सेवा, समझ जाएंगे तो आप लोग को बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। क्योंकि शंकराचार्य ऐसा ऐसे पर्सनैलिटी है, मायावादी पर्सनैलिटी। तो बोला जाता है कि मायावादी भाष्य सुन ले हाय सर्वनाश, मतलब मायावादी से नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि उन लोग मैक्सिमम समय कृष्ण के अपोज में ही बोलते हैं। तो जिन वैष्णव को कभी भी मायावादी से या जिन लोग भक्त नहीं है उनसे नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि वो आपका फेथ डगमगा सकता है उससे, अगर आप ज्यादा मायावादी से सुनेंगे। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं, जैसे हम आपको कुछ अच्छा एग्जाम्पल देते हैं। जैसे देखिएगा, कुछ कुछ मुस्लिम रहते हैं वो हमेशा हिंदू गॉड्स के बारे में उल्टा पलटा बोलते हैं, अलग अलग बात बोलेंगे, बट बिकॉज दे डोंट हैव द नॉलेज ऑफ गॉड, बिकॉज दे देमसेल्फ नेवर रेड कुरान, कुरान का नॉलेज उनके पास नहीं है। दैट्स व्हाई दे ऑलवेज क्रिटिसाइज अदर स्क्रिप्चर्स, बिकॉज दे डोंट नो एनीथिंग। बट अगर कोई मुस्लिम रहेगा जो बहुत ही सेंटली मुस्लिम है, बहुत ही नॉलेज है, कुरान का नॉलेज है, एंड ऑल द स्क्रिप्चर्स ही रेड भगवद गीता, कुरान, बाइबल, एवरीथिंग ही रेड। और फिर वो अगर मुस्लिम क्या करता है, भगवद गीता के बारे में अगर कुछ अच्छा चीज बताता है कि यस भगवद गीता इज वेरी वंडरफुल बुक, आई एम रीडिंग कुरान, बट भगवद गीता इज सो गुड बुक दैट इट इज द मैनुअल ऑफ द लाइफ। अगर कोई को भी कुछ परेशानी होगा तो आई रिकमेंड दैट दे कैन गो थ्रू द भगवद गीता। Suppose some very saintly Muslim say like that. तो फिर हम लोग क्या करते हैं, उसका वीडियो लेके सब जगह प्रचार करते हैं कि देखिए he is Muslim but still he is praising our Bhagavad Gita. Similarly जो मायावादी होते हैं वो हमेशा कृष्ण के ऑपोजिट में बोलेंगे, या जो कृष्ण का जो पर्सनल फॉर्म है, कृष्ण जो पर्सन है उसके ऑपोजिट में बोलेंगे। पर जो मायावाद के जो जनक है, जहां से मायावाद आया है, आदि शंकराचार्य, वो क्या कर रहे हैं, वो कृष्ण को भगवान मान रहे हैं और कृष्ण का जो फॉर्म है ये मान रहे हैं। पर शंकराचार्य के जो फॉलोअर हैं वो नहीं मानते हैं ये बात, बिकॉज दे नेवर फॉलो देयर गुरु। तो सोचिए एक जन आपको मायावाद बनाया है और गुरु जो बोल रहा है शिष्य लोग वो नहीं मान रहे हैं, सो हाउ फुल द डिसाइपल्स आर। तो शंकराचार्य क्या बोल रहे हैं, शंकराचार्य कृष्ण के प्रेजिंग में कुछ बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एको देवो देवकी पुत्र एव, एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि, कर्मापि एकम तस्य देवस्य सेवा। तो सपोज जैसे हम आपको एक एग्जांपल देते हैं, इस श्लोक कैसे आया। सपोज आपका एक तो आपका 7 दिन बाद, सपोज आप एक तो गवर्नमेंट एग्जाम का एक तो फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। तो आपको सिर्फ मैथ सपोज आपको सिर्फ जीके के ऊपर क्वेश्चन आएगा, 100 questions फ्रॉम जनरल नॉलेज, एंड हु विल गॉट हाईएस्ट मार्क, दे विल गॉट द गवर्नमेंट जॉब। ओके, सो दैट इज द क्राइटेरिया। 7 दिन का टाइम है आपके पास, एंड आप कुछ टीचर के पास गए, टीचर आपको बोला कि आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, 7 दिन समय है, ओके, तो आप एक काम कीजिए,
हिस्ट्री के लिए आप ये बुक पढ़िए, जियोग्राफी के लिए ये बुक पढ़िए, इसके लिए ये बुक पढ़िए, पॉलिटिकल साइंस के लिए ये पढ़िए, और करंट अफेयर्स के लिए पेपर पढ़िए, इसके लिए वो पढ़िए, फिर आप इंग्लिश के लिए ये बुक पढ़िए, साइकोलॉजी के लिए ये बुक पढ़िए, एंथ्रोपोलॉजी के लिए ये बुक पढ़िए, इकोनॉमिक्स के लिए ये पढ़िए, अकाउंटेंस, मतलब अलग अलग बुक आपको बोल दिया है. नाउ यू आर कंफ्यूजिंग, यू आर कंफ्यूज्ड. उसके और एक टीचर के पास गए, वो बोले हिस्ट्री के लिए आप ये बुक पढ़िए, और एक आप मिस्टर एक्स का बुक पढ़िए, मिस्टर वाई का पढ़िए, मिस्टर जेड का पढ़िए, जियोग्राफी के लिए आप मिस्टर ए, मिस्टर बी, मिस्टर सी, छह राइटर का नाम अलग अलग बुक बता दिया. सो द पीपल हु आप अगर प्रिपरेशन करने जाएंगे 7 दिन के अंदर, इज इट पॉसिबल टू रीड सो मेनी बुक्स? और आप क्या चाहेंगे कि कोई ऐसा हो जो मेरे को एक बुक दे दे जिसके अंदर सारा चीज कवर हो? Because I have very less time, so I will read that book and I will go and sit for the exam. तो इसीलिए actually यही होता है कि इसलिए भगवान हम लोग एक ही है, कृष्ण ही भगवान है. तो सब कोई चाहता है कि एक ही भगवान हो ताकि हमको हम उसको पूजा कर सके, एक ही शास्त्र हो जिसको हम पढ़ सके, जिसको हम लोग जीवन में उतार सके, जिसका नॉलेज. तो जैसे बहुत जन बोलता है अरे इतने सारे भगवान है, इसको पूजा करें तो उसका अगर पूजा ना हो, वो अगर बुरा मान जाए, इसलिए मंगलवार को इसका करेंगे, बुधवार को इसका करेंगे, बृहस्पतिवार को उसका पूजा करेंगे, शनिवार को इसका करेंगे, बिकॉज दे डोंट हैव द नॉलेज दैट कृष्ण का पूजा करेंगे तो सबका पूजा हो जाएगा. तो कृष्ण का, जैसे कृष्ण बोलते हैं कि अगर मेरा कोई पूजा करेगा तो मतलब रूट में अगर पानी डालेंगे तो अलग अलग ब्रांचेस में पानी डालने का जरूरत नहीं है. ठीक है, तो आदि शंकराचार्य इसीलिए वन पॉइंटेड चीज को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं. क्या बोल रहे हैं? एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम. इसका मतलब क्या है? लेट देयर बी वन स्क्रिप्चर ओनली. तो पहला पॉइंट क्या बोल रहे हैं? एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम. एक ही शास्त्र होगा, उस शास्त्र में क्या होगा? देवकी पुत्र. तो देवकी पुत्र कौन है? कौन बताएगा देवकी पुत्र कौन है? कोई भी बताइए जल्दी. कृष्ण भगवान, कृष्ण है. तो क्या बोल रहे हैं? कृष्ण है. तो बोल रहे हैं एक शास्त्र होना चाहिए. कैसा शास्त्र होना चाहिए? जिसमें देवकी के पुत्र का गीत है, मतलब देवकी के पुत्र के बारे में बोला गया है या देवकी के पुत्र का ही एक्सप्लेनेशन है. तो वैसा कौन सा बुक है? कौन बताएगा? कोई अलग कोई बताइए. सेम पर्सन प्लीज डोंट सी अनदर वन से. ऐसा कौन सा बुक है जिसमें देवकी पुत्र का गीत है? कोविल से फास्ट. नहीं समझ में आ रहा है? भगवत गीता. यस, भगवत गीता. भगवत गीता इज द बुक वेयर देवकी पुत्र गीतम इज देयर. देवकी पुत्र कृष्ण, कृष्ण का गीत गीता. गीता मीन्स गीत, गीत से ही गीता आता है. तो एक शास्त्र क्या हुआ? भगवत गीता इज द एक शास्त्र. नेक्स्ट, एक देवो देवकी पुत्र एव. Means, let there be one God for the whole world. And who is that one God for whole world? Who will say? Say Krishna. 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 Because here it is said, Eko Deva, Devaki Putra Eva. Devaki ka jo putra hai Krishna, wahi ekmatra Bhagwan hai. Then kya bol rahe hai? Eko mantras tasya namani yani. Kya hai? Eko mantras tasya namani nami. Yani, matlab, एक मंत्र होना चाहिए जिसको हम लोग सब चैंटिंग करेंगे. ये कौन बोल रहा है? शंकराचार्य बोल रहे हैं कि एक ही मंत्र होगा जो सब सब कोई चैंट करेगा. पहले दो पॉइंट क्या क्या बोले हैं? पहले बोले हैं एक ही बुक होना चाहिए, एक ही शास्त्र होना चाहिए जिसमें देवकी का जो पुत्र है उसका एक्सप्लेनेशन रहेगा, वो हो गया भगवद गीता. फिर बोले एक ही भगवान होना चाहिए जो कौन है? कृष्ण है. उसके बाद बोल रहे हैं कि एक ही मंत्र होना चाहिए जिसको सब मिलके चैंट करेगा, पूरा वर्ल्ड चैंट करेगा. सो व्हाट इज दैट मंत्र? हु विल से? हरे कृष्णा कृष्णा हरे कृष्णा हरे राम हरे राम हरे राम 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 हरे. सो देयर इज एनी डाउट? क्यों हम लोग क्यों हरे कृष्ण महामंत्र सब कोई को चैंट करने बोलते हैं? क्यों चैंटिंग? बहुत जन को लगता है अरे अगर हरे कृष्ण महामंत्र इतना इम्पोर्टेंट है तो सब कोई कैसे चैंट कर रहा है? सब कोई एक तो फल वाला भी चैंट करता है, एक जन जो मछली बेचता है वो भी हरे कृष्ण महामंत्र जानता है, कभी कभी बोलता भी है, गांव का कोई भी बोलता है. तो एक्चुअली यही सही है, क्योंकि यही एक मंत्र है जो
पूरा वर्ल्ड को उद्धार कर सकता है. दैट वॉज रिटन बाय श्रीपाद शंकराचार्य इन गीता महात्मा. दैट एक मंत्र तस्य नामानि यानि, दैट वन मंत्र, लेट देयर बी वन वैदिक मंत्र, दैट इज हरे कृष्ण महामंत्र. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहे हैं, कर्मापि एकम तस्य देवस्य सेवा. दैट मीन्स लेट देयर बी वन वर्क. क्या काम करना चाहिए, द सर्विस ऑफ द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड हेड. एक काम होना चाहिए जो कि भगवान का सेवा, भगवान का सेवा ही एकमात्र काम होना चाहिए जो हम लोग कर्म कर रहे हैं. तो आप बोल सकते हैं प्रभु जी फिर हम लोग तो सब अलग अलग काम करते हैं. तो यस देयर शुड बी डिफरेंट वर्क, बट द पर्पस ऑफ दैट वर्क, दैट द वर्क शुड बी सेटिस्फाइड टू कृष्णा. तो जैसे जो है भगवान गीता में बताते हैं, जो श्लोक हम भूल जा रहे हैं, जो कर्म सब बोलता है कर्म ही पूजा है, उसके अपोजिट में भगवान बताते हैं ना. तो वो श्लोक में भगवान क्या बताते हैं, यू डू द वर्क बट नॉट अटैच्ड विद द रिजल्ट ऑफ द वर्क. आप कर्म कीजिए पर जो रिजल्ट है वो क्या, कृष्ण को समर्पण कीजिए. कुछ भी काम कर रहे हैं आप, जैसे ऑफिस जा रहे हैं तो ऑफिस में लेट द वर्क, बिकॉज 9:30 टू 6:30 आई हैव टू वर्क, लेट मी वर्क, बट बिफोर वर्क आई शुड चैंट माई राउंड्स, आई शुड टेक माई प्रसादम नाइसली, आई शुड अटेंड मंगल आरती. नेक्स्ट 9:30 to 6:30 जॉब. ओके वाई जॉब, बिकॉज आई नीड सम मनी. वाई आई नीड मनी, बिकॉज आई हैव टू मेंटेन माई फैमिली. सो वॉट इज द पर्पज ऑफ मेंटेनिंग फैमिली, सो दैट फैमिली मेंबर्स ऑल्सो बिकम डिवोटी. और वॉट इज द पर्पज, अनदर पर्पज ऑफ अर्निंग मनी, सो दैट आई कैन गिव सम डोनेशन, सो दैट कृष्ण कॉन्शियस मूवमेंट विल फ्लरिश एंड द स्प्रेडिंग ऑफ होली नेम विल रीच आउट टू मोर एंड मोर सिटीज, मोर एंड मोर विलेजेस वेयर इट इज नॉट येट रीच्ड. इसलिए हम लोग को कुछ पैसा डोनेशन अगर देते हैं, दैट्स व्हाई वी आर वर्किंग. ओके देन वी आर कमिंग टू आवर होम, देन वी आर डूइंग सम अदर एक्टिविटीज. तो किस लिए कर रहे हैं, कृष्ण के प्रसन्नता के लिए. क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, मंगल आरती करते हैं, भगवान का नाम प्रचार करते हैं, गीता, अभी गीता मैराथन चल रहा है, बुक डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, या सोचिए हम लोग शास्त्र पढ़ रहे हैं, कीर्तन सुन रहे हैं. पर अगर कोई सोचिए कुछ मंडन मूवी देख रहा है, so is it service to Krishna? No, this is not service to Krishna. So the only those activity which are sanctioned by our authority, हमारे जो गुरु परंपरा ने या हमारे जो गुरु हैं या प्रभुपाद जी हैं जो अपने किताबों में जो जो recommend किए हैं, that's are the service to Krishna, जिससे कि कृष्ण का कुछ सेवा हो सके, कृष्ण का प्रचार हो सके, कृष्ण का नाम जप हो सके, कृष्ण के बारे में जान सके, कृष्ण के बारे में सुन सके. सो वी शुड रिड्यूस द एक्टिविटीज विच हेल्प अस टू फॉरगेट कृष्ण. तो ऐसा अगर कुछ काम करते हैं जिससे हम कृष्ण को भूल जा रहे हैं, तो दैट वर्क वी शुड रिड्यूस एंड वी शुड इंक्रीज द वर्क विच हेल्प अस टू रिमेम्बर कृष्ण मोर एंड मोर. इसीलिए क्या होता है, हम लोग जब जैसे वॉइस में रहते हैं तो हम लोग मॉर्निंग प्रोग्राम बहुत टाइट, बहुत अच्छा, बहुत मतलब टाइट, मतलब हेवी प्रोग्राम होता है कि सब कुछ उसमें आ जाता है, जितना भी डिवोशनल लाइफ का जो लिम्स है, तो आपका चैंटिंग, मंगल आरती, फिर प्रसादम, भागवत क्लास. पर जब ऑफिस, फिर हम लोग कॉलेज जाते हैं या ऑफिस जाते हैं, तो आप अगर अच्छा से चैंटिंग, रीडिंग, हियरिंग सुबह कर लेंगे, देन यू विल गेट द स्ट्रेंथ टू वर्क इन द ऑफिस और इन द स्कूल और इन द कॉलेज. देन रिटर्न बैक फ्रॉम द प्लेस, देन डू सम रीडिंग, डू सम हियरिंग, ईट प्रसाद, talk Krishna katha with your friends and lead a very happy life. So that is the thing, that is the karmapi ekam tasya devasya seva. So that is the seva we should do, which help us to remember Krishna more and more, which help us to propagate, to help the mission of Chaitanya Mahaprabhu to spread the Krishna consciousness movement. So is tarah ka kuch agar hum log kaam karte hain, so that is the only service which is indicated by आदि शंकराचार्य इन गीता महात्मा. देन अनदर थिंग इज दैट, तो आप बोल सकते हैं कोई कि कृष्ण का नाम ही क्यों जप करें, क्योंकि विष्णु भी भगवान है, राम भी भगवान है. तो एक पॉइंट तो हम बोले कृष्ण का नाम हम लोग इसलिए जप करेंगे क्योंकि कृष्ण का, जैसे हरिदास ठाकुर बोले हैं कि जिससे आपका प्रेम ज्यादा रहेगा, कृष्ण अल्लाह सेम है, बट वाई आई एम चैंटिंग कृष्णस नेम, क्योंकि कृष्ण से मेरे को ज्यादा प्रेम है. तो ये एक कारण है कि कृष्ण से मेरे को ज्यादा प्रेम है, इसलिए हम चैंटिंग ज्यादा कर रहे हैं कृष्ण का नाम. पर वन मोर थिंग इज देयर, तो शास्त्र में क्या बोला गया है कि कृष्ण का नाम तो प्रिय है, पर कृष्ण का नाम में बेनिफिट भी बहुत है. कैसे,
बोलता है अगर आप तीन बार राम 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 तीन बार राम बोलेंगे जितना आपको बेनिफिट मिलेगा, एक बार आप कृष्णा बोलेंगे सेम बेनिफिट आपको मिलेगा। उसका क्या वर्स है? सहस्र नाम नाम पुण्यानाम त्रिर अवृत्य तु यत् फलम एक आवृत्य तु कृष्णस्य नाम एकम तत् प्रयच्छति। By uttering the single name of Krishna just once, one attains the same benefit as that gained by reciting Vishnu's thousand names three times. तो इसका यहां से बताया जा रहा है कि कृष्ण का एक नाम उच्चारण करेंगे तो विष्णु का 3000 नाम, विष्णुज थाउजेंड नेम्स थ्री टाइम्स। तो विष्णु का जो 1000 नेम्स है उसको अगर तीन बार बोलेंगे, मतलब 3000 टाइम आप विष्णु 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 ऐसे अगर 3000 बार बोलेंगे और एक बार अगर कृष्ण बोलेंगे तो दोनों आपको इक्वल बेनिफिट देगा। और राम के बारे में क्या बोला गया है? राम के नाम में, राम के नाम के बारे में बोला गया है श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। तो ये जो श्लोक है, ये श्लोक कौन बोल रहा है? भगवान शिव, लॉर्ड शिवा बोल रहे हैं। तो समझ लीजिए कितना ऑथोरिटी हाई है इस पॉइंट का, क्योंकि ये स्वयं शिव जी बोल रहे हैं। क्योंकि बहुत जन बोलते हैं कि शिव ही भगवान है। हाँ, शिव भी एक सम एक्सटेंट वो भी भगवान है, पर उनसे भी बड़े भगवान कोई है। और ये कौन बोल रहे हैं? स्वयं शिव जी ही बोल रहे हैं कि मेरे से भी बड़े कोई भगवान है, और उनके नाम के बारे में बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं शिव जी? पार्वती को बोल रहे हैं कि श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। शिवा टोल्ड पार्वती, ओ ब्यूटीफुल वन, यू आस्क्ड मी हाउ द लॉन्ग वंडेड विष्णु सहस्र नाम रिसाइटेड बाय पंडितास कैन बी अटर्ड ब्रीफली। तो ये पॉइंट कहां से आया? तो पार्वती ने एक बार शिवा से क्वेश्चन किया, भगवान शिव जी से पार्वती ने प्रश्न किया कि अच्छा भगवान परम स्वामी, जो बहुत सारे साधु होते हैं वो तो विष्णु सहस्त्र नाम का नित्य पाठ करते हैं, भगवान का जो विष्णु जी का जो सहस्त्र नाम है या थाउजेंड नेम्स है उसको नित्य प्रतिदिन पाठ करते हैं, तो ऐसा कुछ शॉर्टकट है जिससे हम बहुत कम समय में भगवान का हजार नाम का पाठ का बेनिफिट मिल सके? हु इज आस्किंग दिस क्वेश्चन? Mother Parvati. To whom he is asking this question? To Lord Krishna. Lord Shiva. Parvati Shiva से question पूछ रही है कि जो सहस्त्र नाम है 1000 name जो विष्णु का है उसको हम short में कैसे उच्चारण कर सकते हैं। तो फिर शिव जी क्या बोल रहे हैं? शिव जी बोल रहे हैं Here is it. Uttering, one utters Lord Rama's names three times, it is equivalent to reciting Vishnu Sahasranam once. तो बोल रहे हैं कि विष्णु का अगर आप राम का नाम तीन बार बोलेंगे राम राम राम, इसका मतलब विष्णु का 1000 नाम चैंटिंग करने के समान है। ठीक है, तो अब आप मेरे को बताइए, एक क्वेश्चन है अच्छे से समझ के बताइए। तो हम आप लोग को दो श्लोका बताए यहां से, ठीक है? एक श्लोका में बता रहे हैं कि सहस्र नाम नामा पुण्या नाम त्रर आवृत्य तु यत् फलम एक आवृत्य तु कृष्णस्य नाम एकम तद् प्रयच्छति। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि कृष्ण का एक नाम विष्णु का सहस्र नाम, एक 1000 टाइम अगर चैंटिंग करेंगे विष्णु का नाम तो कृष्ण का एक नाम के इक्वल है। और फिर नेक्स्ट श्लोक में बोल रहे हैं कि राम का अगर तीन नाम उच्चारण करेंगे तो विष्णु का 1000 नाम का इक्वल है। तो फिर कृष्ण और राम का नाम में क्या क्या मतलब, कितना राम का नाम लेने से कृष्ण का नाम हो जाएगा? कोमिल से फर्स्ट में बोल रहे हैं 1000 विष्णु नाम इक्वल्स टू 1 कृष्ण नाम, और एक जगह बोल रहे हैं 1000 विष्णु नाम इक्वल्स टू 3 राम नाम। देन हाउ मेनी कृष्णास नेम इक्वल टू राम नेम, और वन हाउ मेनी राम्स नेम इक्वल टू 1 कृष्ण नेम? कोमिल से Okay, last one, can you repeat? Three.
how many chanting of Rama is equal to jinhone 3 bola wo sahi answer hai to fir bhi hum yes 3 is right answer jaisa hum aapko batate hain fir se question batate hain ek shlok mein bata rahe hain ki 1000 vishnu ka naam equals to 1 krishna ka naam theek hai aur ek jagah bata rahe hain 1000 vishnu ka naam equals to 3 bar ram ka naam to iska matlab आप एक बार कृष्ण बोलेंगे तो आपको 1000 विष्णु नाम का फायदा मिलेगा और एक बार एक और तीन बार राम बोलेंगे तो 1000 विष्णु नाम का फायदा मिलेगा। इसका मतलब क्या है, एक बार कृष्ण नाम बोलना तीन बार राम नाम बोलने के समान है, क्योंकि तीन बार राम नाम बोलने से आपको जितना बेनिफिट मिल रहा है एक बार कृष्ण नाम बोलने से आपको उतना ही बेनिफिट मिल रहा है। दोनों में आपको 1000 विष्णु का नाम बोलने का फायदा मिल रहा है। जैसे हम आपको और एक तो ऐसे बताते हैं, ठीक है, जैसे सपोज आपको दो एग्जाम आप एग्जाम हॉल में गए हैं तो आपको एग्जाम है, आपको दो पेपर पेपर ए और पेपर बी दो ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, तो पेपर ए और पेपर बी दोनों में 50-50 नंबर है तो आपको कोई एक पेपर में 50 नंबर का एग्जाम देना है। अब क्या आपको क्या बोला गया है, तो आपको एक पेपर में तीन क्वेश्चन रहेगा उसको अगर आंसर देंगे तो आपको 50 नंबर मिलेगा और एक पेपर है उसमें एक ही क्वेश्चन रहेगा उसका आंसर देंगे तो आपको 50 नंबर मिलेगा और जो क्वेश्चंस है वो सब सेम कैटेगरी का है, मतलब ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन जो है वो बहुत ज्यादा हार्ड रहेगा और जो तीन क्वेश्चन है वो बहुत ज्यादा ईजी रहेगा, नहीं, चारों तीन क्वेश्चन जिस पेपर में है वो भी जिस स्टैंडर्ड का है, एक क्वेश्चन जिस पेपर में है वो भी सेम स्टैंडर्ड का है। तो अब आप बताइए कि एक जन इंटेलिजेंट पर्सन वो कौन सा पेपर चूज करेगा, जिसमें तीन क्वेश्चन का आंसर देने से 50 मिलेगा वो, या जिसमें एक क्वेश्चन का आंसर देने से 50 मिलेगा वो? एक क्वेश्चन। सो दैट इज द यस दैट इज द पॉइंट विच इज मेंशनड इन दिस टू वर्सेस। एक जगह बोल रहा है कि कृष्ण का एक नाम करेंगे आपको 1000 विष्णु का नाम का फायदा मिलेगा और एक जगह बोल रहे हैं कि आप तीन बार राम का नाम बोलेंगे तो आपको 1000 विष्णु का नाम का फायदा मिल जाएगा। सो दीज आर लाइक टू क्वेश्चन पेपर्स, वेर इज ओनली वन क्वेश्चन, वेर वन इज थ्री क्वेश्चन, रिजल्ट इज क्या, दोनों में आपको 50 मार्क्स है, बिकॉज एंड रिजल्ट इज सेम फॉर बोथ द क्वेश्चन पेपर, राइट, क्योंकि एंड रिजल्ट क्या है, 1000 विष्णु नेम चैंटिंग का आपको फायदा मिलेगा, तो इसलिए तीन राम नाम इक्वल्स टू वन कृष्ण नाम। सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन कृष्ण नाम एंड राम नाम। सो दैट्स व्हाई चैतन्य महाप्रभु हु इज कृष्णा हिमसेल्फ केम इन दिस वर्ल्ड इन द मायापुर धाम एंड प्रोपागेट द नेम ऑफ श्री कृष्णा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। So this is part one of God and Gods, because it is a big topic and it is not possible to complete the whole topic in one single class. So it will need two to three classes to cover the whole topic. So today we discussed till the names of Krishna and Ram. So from next class we will discuss more. So, आपको अगर कुछ क्वेश्चन है इतना डिस्कशन में, आप लोग को समझ में आया, आशा करते हैं कि आप लोगों को समझ में आया कि कृष्ण कैसे सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड है, बट स्टिल इफ यू हैव सम क्वेश्चंस सो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो मैं पूछना चाहता हूँ सूरज। ओके लेट नेक्स्ट। कृष्ण और विष्णु में क्या अंतर है? देखिए कृष्ण क्या 10 अवतार में से आते हैं विष्णु के? एक सेकंड हम आपको बोलते हैं, एक सेकंड हाँ हम आपको हम बताते हैं। देखिए यहाँ पे कंफ्यूज होने का कुछ नहीं है। प्रभुपाद जी बोलते हैं कि जो नियोफाइट होते हैं, नियोफाइट कौन है अब पहले ये बताइए, नियोफाइट कौन है? नियोफाइट का और एक नाम है कनिष्ठ भक्ता। तो कनिष्ठ जो भक्त होते हैं वो बहुत ज्यादा क्या करते हैं, वो जैसे भक्तों का रेस्पेक्ट नहीं करते हैं, डीटी का रेस्पेक्ट करते हैं, और उनका जो फेथ होता है फेथ बहुत कोमल होता है, बहुत नाजुक फेथ होता है, कभी भी टूट जाएगा उनका फेथ, या फेथ होता ही नहीं है उसको, शास्त्र का कुछ ज्ञान नहीं होता है, इस तरह का डिवोटीज को बोलते हैं नियोफाइट डिवोटी, जिनके पास शास्त्र का भी ज्ञान नहीं है, भगवान के प्रति या शास्त्र के प्रति श्रद्धा भी नहीं है, ऐसे भक्तों को बोला जाता है कनिष्ठ भक्ता या नियोफाइट भक्ता।
तो प्रभुपाद जी बोलते हैं जो कनिष्ठ भक्त या न्योफाइट भक्त रहेगा वो हमेशा सोचेगा कि कृष्ण अलग है, विष्णु अलग है, राम अलग है, ये दसवां इनकार्नेशन है, वो पांचवां इनकार्नेशन है। नहीं, कृष्ण राम विष्णु एवरीथिंग इज सेम, बट स्टिल लीला के अनुसार या गुण के अनुसार उनका अलग अलग भेद होता है। जैसे कृष्ण के अंदर 64 कला प्रेजेंट है, राम के अंदर 60 कला प्रेजेंट है। ये एक तो पॉइंट से हम लोग डिस्क्रिमिनेट करते हैं कि ये विष्णु है, ये राम है, ये कृष्ण है। और एक तो है उनका धाम, जैसे विष्णु कहाँ रहते हैं, विष्णु रहते हैं वैकुंठ धाम में। वहां पे वैकुंठ धाम क्या है, 400 फॉर्म है। जैसे आप कैसे समझ सकते हैं कि जैसे आपको जो प्राइम मिनिस्टर का एग्जांपल दिए, तो जैसे अमेरिका का सोचिए, ब्रिटेन का जो अमेरिका का जो प्राइम प्रेसिडेंट है, ठीक है, अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है वो क्या क्या करता है, वो एक समय घर में रहता है, सपोज रात को 8 बजे वो घर आता है, रात को 8 से सुबह 8 तक वो घर में रहता है। सो दैट टाइम ही इज लाइक कृष्णा, ही इज इन हिज होम। वो क्या करेंगे, अपने नॉर्मल आउटफिट में रहेंगे, सिंपल रहेंगे, सबके साथ खेलेंगे, कोई भी ऑफिशियल काम नहीं होगा, ऑफिशियल कुछ मैनेजमेंट नहीं होगा, घर वालों के साथ रहेंगे, मस्ती करेंगे, बच्चे के साथ खेलेंगे, मम्मी के साथ बैठ के खाना खाएंगे, कुछ भी बात करेंगे, नाचेंगे गाएंगे, टीवी देखेंगे। बट जब सुबह 8 से वो जब ऑफिस चले जाते हैं पार्लियामेंट में या उनके जो ऑफिस होता है, तब वो क्या बन जाते हैं, विष्णु बन जाते हैं। विष्णु मीन्स तब वो सब मैनेजमेंट देखते हैं, वो 400 वो तब अलग अलग तरह का एक्टिविटी देखेंगे। तो वैसे ही कृष्ण जब ऑफिशियल फॉर्म होता है तब कृष्ण हो जाते हैं विष्णु, ऑफिशियल फॉर्म। सो 400 फॉर्म है। जैसे विष्णु के, विष्णु को कोई अपना जूठा खिला सकता है क्या, विष्णु के साथ कोई कृष्ण के साथ जितना क्लोज हो सकता है, कोई गोपी भाव में दोस्त बन सकता है कृष्ण का गर्लफ्रेंड बन सकता है, कृष्ण का पिता बन सकता है, पर विष्णु के साथ वो सब एक्टिविटी हम लोग नहीं कर सकते हैं, बिकॉज विष्णु इज ऑफिशियल फॉर्म। जैसे आप समझिए, अमेरिका का प्रेसिडेंट का जो पोता है वो अमेरिका का प्रेसिडेंट के पीठ में बैठ के गधा गधा घोड़ा घोड़ा खेल सकता है, उसकी प्रेसिडेंट की जो मम्मी है वो प्रेसिडेंट को एक थप्पड़ जोर से मार सकती है, पर अमेरिका का कोई नॉर्मल रेसिडेंट जाके अमेरिका का प्रेसिडेंट को मार सकता है क्या कभी भी थप्पड़, या कोई भी अमेरिका का प्रेसिडेंट के पीठ में चढ़ के घोड़ा घोड़ा खेल सकता है? नहीं, बिकॉज व्हेन अमेरिका'स प्रेसिडेंट इज इन ऑफिस देन ही इज एक्टिंग लाइक ए प्रेसिडेंट, बट व्हेन ही इज इन हिज होम देन ही इज लाइक ए फ्रेंड। उसी तरह से कृष्ण जब वृंदावन में है कृष्ण के रूप में, तब वो अलग अलग तरह से लीला कर सकते हैं, आप उनका दोस्त बन सकते हैं, उनके पिता बन सकते हैं, शांत दास्य साख्य बात्सल्य माधुर्य, अलग अलग रस में उनके साथ आप रेसिप्रोकेशन कर सकते हैं। पर वही विष्णु जब आ जाएंगे तो विष्णु के साथ आप ओनली दास्य रूप में सेवा कर सकते हैं, आप उनका सेवक बन सकते हैं सिर्फ, क्योंकि वहां पे 400 फॉर्म रहेगा, तो वैकुंठ में विष्णु रहते हैं, तो विष्णु वैकुंठ में रहते हैं तो वो कृष्ण का ऑफिस है वैकुंठ, उसमें कृष्ण विष्णु के रूप में रहते हैं और कृष्ण कृष्ण के रूप में अपने घर में रहते हैं जो कि वृंदावन है। समझ में आ रहा है जी? प्रभु जी, पर क्या होता है एक्चुअली, कुछ कुछ शास्त्र होता है, भगवत गीता भागवतम नहीं, कुछ कुछ अलग मंडन शास्त्र है जो कि मतलब प्रॉपरली गुरु परंपरा से नहीं आया है, वहां पे अलग अलग तरह से आदमी को डिमोटिवेट कर देता, अलग अलग रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दे देता है ताकि आदमी के अंदर डिस्क्रिमिनेशन पैदा हो। जैसे होता ना, जैसे सोचिए जो दो घर में दो लेडीज है, दो लेडीज के बीच में बहुत प्रेम है, पर और एक जन है जो उनका प्रेम नहीं देख सकती है, तो वो क्या करती है, अलग अलग कमेंट ऐसा ऐसा करती है ताकि इस लेडीज को उसके प्रति गुस्सा पैदा हो, उस लेडीज को इसके प्रति गुस्सा पैदा हो, ताकि उसके बीच में झगड़ा हो जाए। एक्चुअली कृष्णा विष्णु राम दे आर सेम, बट अकॉर्डिंग टू देयर लीला दे आर एक्टिंग डिफरेंटली। पर कुछ कुछ शास्त्र आपको बता देगा कि नहीं, विष्णु ही भगवान है, कृष्ण ही उसका अवतार है। कोई बताएगा राम ही भगवान है, कृष्णा विष्णु सब उनका अवतार है। पर प्रभुपाद जी बोलते हैं कि हमें कभी भी ये सब आर्ग्यूमेंट में नहीं जाना चाहिए, बिकॉज दैट इज द एक्टिविटी ऑफ ए नियोफाइट डिवोटी, क्योंकि कृष्णा विष्णु राम ऑल आर सेम, ओनली लीला भेद में आप डिफरेंस है। कोई अगर प्रेम करना, जैसे माधुर्य रस में कोई लीला, जैसे गर्लफ्रेंड बनना चाहता है कोई, आप राम का तो गर्लफ्रेंड नहीं बन सकता है कोई, क्योंकि राम इज सिंगल हस्बैंडेड पर्सन, विष्णु का भी नहीं बन सकता है। सो दैट लीला कैन बी परफॉर्म बाय कृष्णा। जैसे आप दोस्त बन सकते हैं, तो राम को आप अपना जूठा खिला सकते हैं क्या?
राम इज मर्यादा पुरुषोत्तम, वो हमेशा कोई चीज का मर्यादा सेट करते हैं, तो आप उनके साथ मजाक नहीं कर सकते, उनके साथ आप नहीं, क्योंकि ही इज किंग, ही इज अयोध्या, अयोध्यावासी, अयोध्यावासी राम, अयोध्या का परम मर्यादा पुरुषोत्तम राम है, तो आप उनसे, तो फिर अब आपका डिजायर है कि भगवान मेरा दोस्त बने, तब किसको दोस्त बनेंगे, कृष्णा, कृष्णा इज योर फ्रेंड, तो अगर कृष्ण, इसीलिए अलग अलग रस के हिसाब से हम लोग का भगवान हो जाते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि कोई भी राम का मतलब भक्त नहीं है, राम के भी भक्त हैं, हनुमान जी क्या आप, हम आपके हनुमान से ज्यादा बड़े भक्त बन गए हैं क्या, बट हनुमान जी इनका पूजा करते हैं राम का, बिकॉज देर इज एक्चुअली देर इज नो डिफरेंस बिटवीन राम कृष्णा विष्णु, ऑल आर विष्णु तत्व, तत्व सेम है, विष्णु तत्व है, मतलब जैसे हम आपको बोलते हैं, जैसे मिठाई का दुकान है, तो मिठाई का दुकान में एक मिठाई है जो कि खोआ और दूध से बना है, अब आप देखेंगे मिठाई का दुकान में कोई आपको मयूर का शेप दे देगा उस मिठाई को, कोई उस मिठाई को स्ट्रॉबेरी के टाइप का कलर दे देगा, कोई उस मिठाई को एप्पल का शेप दे देगा, कोई उसी सेम मिठाई को बीच से काट के उसमें थोड़ा सा अलग से मिठाई दे देगा, कोई उस मिठाई में चेरी बैठा देगा, तो अलग अलग देखने में अलग होगा पर एक्चुअली क्या वो अलग है, वो तो एक ही मिठाई है जिसको अलग अलग तरह से प्रेजेंट किया जा रहा है, उसी तरह से कृष्ण विष्णु राम तत्व एक ही है, विष्णु तत्व है, मतलब मेटेरियल एक ही है, जो कि जैसे मिठाई का मेटेरियल क्या है, दूध खोआ चीनी, मिठाई एक ही बना है, अब उसको अलग अलग शेप देके अलग अलग नाम से बेचा जा रहा है, उसी तरह से कृष्ण विष्णु राम ये सब विष्णु तत्व है पर उनका नाम अलग अलग है, लीला भेद में नाम होता है, इसलिए हमको कभी भी ये आर्ग्यूमेंट में नहीं जाना चाहिए कि अरे विष्णु ज्यादा बड़े हैं, राम बड़े हैं, तो कृष्ण उनका अवतार है, ये भगवान है तो इसका ये अवतार है, नहीं, हम लोग को वो डिस्कशन में नहीं जाना चाहिए, बिकॉज दैट इज प्रभुपाद नेवर रिकमेंड, प्रभुपाद सेड दैट कृष्ण इज सुप्रीम लॉर्ड, राम इज सुप्रीम लॉर्ड, विष्णु इज सुप्रीम लॉर्ड, बट स्टिल वी आर वर्शिपर ऑफ कृष्ण, समझ में आ रहा है जी गुरु जी, ओके, एनी अदर क्वेश्चन, समझ में नहीं आया आपका क्वेश्चन, आज आप जो पढ़ा रहे थे उसमें वहाँ पे लिखा हुआ था कि राम भगवान इज ऑल्सो नोन एज मर्यादा पुरुषोत्तम, विष्णु इज नोन एज पुरुषोत्तम एंड तो हम लोग तो कृष्ण भगवान को ही ये करते हैं, तीनों इक्वल ही है, कृष्ण भगवान को हम लोग अच्छे से ये करते हैं, हाँ, क्योंकि कृष्ण देखिए मेन है कि अब कृष्ण जैसे अलग कृष्ण का पर्पस, अब हम लोग को पर्पस भी समझना चाहिए कि अलग अलग जैसे राम का अवतरण क्यों हुआ, हम आपको जैसे पहले बताएं मर्यादा पुरुषोत्तम, मर्यादा सेट करने के लिए राम जी आए, कृष्ण क्यों आए, क्योंकि अलग अलग भक्तों का डिजायर था कि हम कृष्ण के साथ डांस करेंगे, कृष्ण के साथ प्रेम करेंगे, कृष्ण का दोस्त बनेंगे, कृष्ण के साथ एक ही साथ खेलेंगे, बहुत जिनका डिजायर होता है कि अरे कृष्ण के साथ अगर एक साथ खेलते तो कैसा रहता, तो अब राम के फॉर्म में कृष्ण नहीं खेल सकते ना आपके साथ, क्योंकि राम का फॉर्म कृष्ण क्यों लिए, बिकॉज ही वांट टू डू सम, ही हैड सम पर्पस, दैट्स व्हाई ही टुक द फॉर्म ऑफ राम, पर कृष्ण इसलिए वृंदावन में कृष्ण प्रकट हुए कि जिनका जितना डिजायर था, ओ यू वांट टू बिकम माय फ्रेंड, कम टू वृंदावन, बिकम माय फ्रेंड, सुगल सखा, सुदामा सखा, मधुमंगल, सो दे आर लाइक वेरी फनी फ्रेंड, जब कृष्ण गोवर्धन उठाए थे तो यशोदा He was like crying that, अरे कृष्ण कितना दर्द हो रहा है तुमको, तुम उठा के रखे हो, तो मधुमंगल बोल रहे अरे यशोदा माँ तुम क्या सोच रही हो, कृष्ण इसको पहाड़ को उठाया है, अरे कृष्ण क्या उठाएगा, एक्चुअली मेरा ब्राह्मणिकल पावर है, उस ब्राह्मणिकल पावर से हम पहाड़ को उठा के रखे हैं, तो ऐसा कॉमेडी आप राम के साथ कर सकते हैं क्या, नहीं कर सकते हैं, उसी तरह से यशोदा माँ बोल रही है कि कृष्ण के, राधा रानी को कि अरे तुम कृष्ण के लिए कुछ खाना लेके आओ, कृष्ण कब से पहाड़ उठा के रखा है, कितना भूखा हो गया है, तो मधुमंगल बोल रहा है अरे जो भी लाओगी दो लाना, मैं भी भूखा हूँ, मैं भी खाऊंगा, सो ये सब डिजायर होता है आदमी का कि आई ऑल्सो परफॉर्म सम एक्टिविटी लाइक दिस विद कृष्णा, बट फर्स्ट वी हैव टू बिकम सर्वेंट ऑफ कृष्णा, दैट इज चैतन्य महाप्रभुज टीचिंग, गोपीर भरत पद कमल दास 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 अनुदास,
सो अगर हम लोग कृष्ण का सेवक बनेंगे, गुरु का सेवक बनेंगे, पहले सेवा करेंगे, देन स्लोली एंड भगवान का नाम चैंटिंग करेंगे, देन स्लोली स्लोली जितना अनर्थ क्लियर होगा अंदर में, उतना कृष्ण के प्रति हम लोग का प्रेम डेवलप होगा, देन वी कैन अंडरस्टैंड द पोजिशन ऑफ कृष्ण. अदरवाइज इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट. अगर कृष्ण को समझना इतना ही आसान होता तो कृष्ण ये बात कभी नहीं बोलते कि जन्म कर्म चमे दिव्यम यो जेवम जो व्यक्ति तत्वता त्यक्ता देहम पुनर्जन्म नैति मामेति स अर्जुन. कृष्ण को पता है कि मेरे को समझना बहुत मुश्किल है, इसलिए कृष्ण बोल दिया जो समझ जाएगा वो मेरे भगवत धाम वापस चला आएगा. जैसे कुछ कुछ क्वेश्चन रहता है एग्जाम में देखिएगा, वो इतना क्रिटिकल रहता है कि जैसे भाईवा में आप जाएंगे, देखिए भाईवा में दो तरह का भाईवा होता है. कुछ कुछ टीचर रहेगा इजी इजी क्वेश्चन करेगा, पर आपसे 40-50 क्वेश्चन करेगा और हर एंगल से क्वेश्चन पूछेगा, ये पूछेगा वो पूछेगा, जनरेटर का रेटिंग क्या होता है, वोल्टेज का रेटिंग क्या होता है, ओम्स लॉ बताओ, चार्ल्स लॉ बताओ, डार्विन ये बताओ वो बताओ. और कुछ कुछ क्वेश्चन रहेगा वो एक ही क्वेश्चन टीचर रहेगा एक ही क्वेश्चन पूछेगा और वेरी वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन. आप अगर वो क्वेश्चन का आंसर दे दिए दैट मीन्स यू पास ऑल द सब्जेक्ट. आप एक क्वेश्चन पूछेगा आंसर दीजिए, आपसे और कुछ भी नहीं पूछेगा, 50 के अंदर आपको 49 या 50 मार्क्स देगा, बोलेगा आप जा सकते हैं. उसी तरह से कृष्ण को समझना बहुत मुश्किल है, पर कोई अगर अच्छे से चैंटिंग करेगा, कृष्ण का सेवा करेगा, गुरु का आदेश पालन करेगा, तो वो कृष्ण को समझ जाएगा. और कृष्ण को जो समझ जाएगा तो कृष्ण बोल रहे हैं वो भगवत धाम, डायरेक्ट भगवत धाम आ जाएगा. वरना भगवत धाम आने का बहुत सारा अलग अलग क्राइटेरिया है, पर कृष्ण को समझना एक ऐसा क्राइटेरिया है जो आप कर लिए तो बस आप भगवत धाम डायरेक्ट चले जाएंगे. इसलिए कृष्ण के प्रति मतलब डाउट आना या कृष्ण भगवान है या नहीं, ये सब होता है जितना हम लोग के अंदर अनर्था रहेगा उतना ये सब आएगा. जितना आप चैंटिंग करेंगे, जितना आप सेवा करेंगे, उतना धीरे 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 अनर्था क्लियर होगा, तब आपको एक्चुअल पोजिशन ऑफ कृष्ण कि कृष्ण कितने प्योर है, कितने सुप्रीम है, दैट विल मैनिफेस्ट इन योर हार्ट. बिकॉज इंटेलिजेंस से कृष्ण को नहीं समझ सकते, क्योंकि अगर इंटेलिजेंस से समझ सकते हैं तो ज्ञानी लोग कृष्ण को समझ जाता, पर ज्ञानी लोग नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि ज्ञानी लोग ही कमिंग अंडर आर्तो अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी च भारत सब. सो दे आर पायस पीपल, दे आर नॉट कृष्ण भक्ता. बट कृष्ण भक्ता इज कृष्णस डिवोटीज आर दोज हु अंडरस्टैंड हु नो हु इज कृष्ण, कृष्णस पोजिशन. समझ में आया? Okay. Any other question? So, Akshay Prabhu, so can I conclude, Prabhu? Yes, Prabhuji. Okay. Srila Prabhupada ki. Yeah. Samaveta Gaura Bhaktavrinda ki. Yeah. Nitai Gaura Bhaktavrinda ki. Yeah.